Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم. سورة قلم کی جو دوسرے رکوع کی آیات ہیں ان پہ درس چل رہا ہے, لیکن اس سے پہلے ہمارا جو تفسیر کا لیکچر چل رہا ہے نا, جس میں گرامر کے ساتھ شروع کی 8 کلاسیں, اس میں صرف گرامر ہیں, عربی گرامر, اتنی گرامر جس سے قرآن مجید سمجھ میں آئے, بہت آسان گرامر ہے. اور پھر اس کے بعد اس گرامر کی پریکٹس اسی قرآن میں, پھر آخری 10 صورتیں, پھر وضحا سے لے کے علم ترہ تک, پھر 30 پارے کی, تو وہ سلسلہ ہمارا چل رہا ہے. اس میں ہم نے کچھ امتحانات بھی لیتے رہتے ہیں جو باقاعدہ رجسٹرڈ ہوئے ہیں. تو ہم نے جب امتحان لیا تو ماشاءاللہ یہ 70 افراد ہیں جنہوں نے 100 میں سے 100 نمبر لیے. میں نے کہا کم از کم اتنا تو بنتا ہے کہ ان کا نام اناؤنس کیا جائے. تو اگر آپ اجازت دیں تو میں جلدی جلدی اسپیڈ میں پڑھ لیتا ہوں, کیونکہ یہ قرآن پہ ماشاءاللہ بڑی محنت کی ہے. مجھے امید نہیں تھی کہ 70 آدمی 100 میں سے 100 نمبر لے لیں گے. اس میں آدمی بھی ہیں, خواتین بھی ہیں, تو میں نے کہا ان کے نام ضرور لینے چاہیے. سب سے پہلے زہیب اختر خان جرمنی سے, نور الحرم پاکستان سے, محمد ادریس رحمان انڈیا سے, حمیرہ صاحبہ انڈیا سے, حنا تبسم پاکستان, سیما حمید پاکستان کراچی, منیب احمد دار انڈیا سے, اسجد یہ پتہ نہیں کیا نام ہے بھائی, بھارت بھائروٹ یہ کوئی قوم ہے شاید, انڈیا سے, اینی صاحبہ پاکستان, شاہدہ حیات پاکستان سے, ملک ذوالنون پاکستان سے, منیمہ بانو انڈیا سے, سید محمد ارسلان شاہ پاکستان سے, رشید احمد انڈیا, ندا اظہار ملک انڈیا, محمد پرویز انڈیا, امین گورا انڈیا, شاہد احمد تھوڑا سا رہ گیا, بس صبر کر لیں تھوڑا سا رہ گیا, شاہد احمد پارے انڈیا سے, قرۃ العین کے ایس اے یہ کیا ہے بھائی جی, یو ایس اے نہیں, کنگڈم آف سعودی عربیہ, اچھا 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 زبردست, محمد یہ چلو اس بہانے ہمیں یہ بھی پتہ چل گیا کہ سعودی عرب کو کیسے ہی کہتے ہیں, محمد یوسف انڈیا سے, بنت نسیم پاکستان, محمد حماد پاکستان, یہ کیا لکھا ہوا ہے, اما پاکستان, احمد وسیم پاکستان, عبد الملک انڈیا, محمد عامر انڈیا, محمد عامر انڈیا, دو محمد عامر, تیسرا پھر محمد عامر انڈیا, پھر چوتھے محمد عامر انڈیا, محمد عامر 4 دفعہ ہیں ماشاء اللہ, سی ساتھیا پتہ نہیں کیا نام ہے ان پہ, حسن بیگ پاکستان سے. اس سے مجھے بڑی تسلی ہوتی ہے, ایک ہی چیز آدمی کنٹینیو کرتا ہے نا, کنٹینیو تو بور ہونے لگتا ہے. میں تفسیر کے لیکچر پڑھا رہا ہوتا ہوں تو میرا اپنا پھر, کیونکہ بندے کو سامنے 2-4 بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں نا, تو جب اس قسم کے ریزلٹ آتا ہے اور اتنے لوگ ہیں ماشاء اللہ جو تمیز سے سن رہے ہیں, کیونکہ 100 نمبر حاصل کرنا اس کی علامت ہے کہ یہ سب کم از کم تمیز سے سن رہے ہیں, تو پھر مجھے بڑی موٹیویشن ملتی ہے. کلثوم طارق انڈیا سے, ندا طارق انڈیا سے, طارق کو ٹاٹک لکھا ہوا ہے یار, یہ سپیلنگ صحیح کر لیں, روحی افشاں امریکہ, ام امامہ عدنان انڈیا سے, ذیشان علی سعودی عربیہ سے, ادریس انڈیا سے, حافظہ اسرا عمران پاکستان سے, بنت عمران پاکستان, عروج فرحان پاکستان, وجیہ عقیل پاکستان, محمد فرحان ریاض, ایم ڈی عاصم انڈیا, مستبشرہ محمد منیر پاکستان, لائبہ پاکستان, زرشالہ پاکستان, وجیہ پاکستان, سلطانہ بانو انڈیا, نازیہ چودھری انڈیا, احمد وسیم پاکستان, محمد عامر انڈیا, محمد حارث پاکستان, ام ایئر ایم ناصر, عمیر محمد ناصر, یہ میرے خیال اسپیس درمیان میں کر دی انہوں نے, انڈیا سے, سعد صابر انڈیا سے, نور فاطمہ انڈیا سے, ابیہا ساجد پاکستان سے, صوفیہ یاسین پاکستان سے, عبد القادر انڈیا سے,
आफरीन अनवर इंडिया से मोहम्मद शफी पाकिस्तान, शबनम मंसूरी इंडिया से, शबनम मुश्ताक इंडिया से, जरगर अब्दुल मुख्तदिर इंडिया से, डॉक्टर सना समरीन इंडिया से, सुमैया मंसूर पाकिस्तान से। अल्लाह ताला इन लोगों, ये जो इन्होंने रोमन में लिखा हुआ है ना, इसलिए पढ़ने में भाई उर्दू नाम तो उर्दू में ही होने चाहिए ना, क्या ख्याल है? जब आप इंग्लिश उर्दू में लिखो या उर्दू इंग्लिश में लिखो तो पढ़ना तो दुश्वार होगा ना। अब मैंने उसका हल पता है क्या तलाश किया, मैं लोगों को मैसेज भेजता हूँ उर्दू जबान होती है, सॉरी इंग्लिश होती है, लिखता उर्दू में हूँ। जैसे आई वॉन्ट टू मीट यू है ना, आई वॉन्ट टू मीट यू, मैं आपसे मिलना चाहता हूँ, तो इसको मैं यूं करूँगा, अलिफ मदा आ हमजा या आई वॉन्ट, वाव अलिफ वा नून टे वॉन्ट। मैं कहता हूँ तुम हमारी उर्दू बिगाड़ रहे हो, हम तुम्हारी इंग्लिश बिगाड़ेंगे, तो मैं ऐसे लिखता हूँ। वुड यू लाइक टू टेल मी समथिंग, इस तरह कुछ लिखना है तो वुड लिखता हूँ, वाओ डाल पेश वुड, ये वाओ यू लाइक। तो मुझे लोग बोलते हैं क्या लिखा है ये, मुझे लोग बोलते हैं क्या लिखा, ठीक है ना, इट इज़ नॉट अप्रोप्रिएट फॉर यू टू डू दिस, ये लिखना है आपने, इट इज़ नॉट अप्रोप्रिएट फॉर यू टू डू दिस। आई वाना गो, अमेरिकन वाना कहते हैं ना वॉन्ट टू गो, तो आई वाना को वाना लिख दिया, तो समझ रहे बाजोड़ में जो वाना है वो है। तो बहरहाल ये जो हजरात हैं, अल्लाह ताला इनको मुबारक करे भाई, बहुत मेहनत की इन लोगों ने, बहुत खुशी हुई मुझे बड़ी, यानी मेरे लिए ये चीज़ एक मोटिवेशन का जरिया बनती है। मैंने एक ज़माने में बयान छोड़ने का इरादा आ गया था, मैं यहाँ जब बयान किया करता था ना, तो मैं तो बयान कर रहा हूँ 14 साल की उम्र से, बल्कि 13 साल में शायद मेरा पहला बयान था तबलीग वालों में, तो 14 साल की उम्र तो मुझे प्रॉपर याद है, बाकायदा बयान कैसे करता था, कुरान लेके बैठता था, सामने कुछ अपने ही दोस्त अहबाब होते थे तो वो पढ़ाता था उनको। फिर होते होते बाद 18 साल की उम्र में मैंने जो बयान किया तो उसमें फ़ौज के बड़े बड़े ऑफिसर बैठे हुए थे, कर्नल ब्रिगेडियर लेवल के, तबलीग जमात आई हुई थी, तो मेरा बयान था वो तबलीग में बयान नहीं था, बयान मेरा हर जुमेरात को वैसे ही होता था, तो उसमें फ़ौज के ऑफिसर्स आए थे, तो मुझे उससे उम्र याद रह गई, वो बयान बड़ा शानदार हुआ। तो मेरे वालिद साहब भी तबलीग में थे, फ़ौज से उनके ताल्लुकात भी थे, फौजियों से दोस्तियां भी थी, तो उन्होंने मेरे वालिद साहब से पूछा ये आपका बेटे ने बड़ा टाइट बयान किया है, इसकी उम्र कितनी है? तो उन्होंने कहा यहीं से पूछ लो, मुझसे पूछा तो मुझे इस तरह से याद रह गई उम्र, वरना डेट कोई लिख थोड़ी, मैंने कहा 18 साल। फिर उन्हीं दिनों में मैं मस्जिद के मिंबर पर भी बयान करता था तो लोग बैठते थे, फिर मैं यहां आया, अच्छा असर नजर नहीं आ रहा था किसी पे, 2-4 आदमियों ने दाढ़ी रख ली थी, 2-4 पाबंदी से तो आ रहे थे लेकिन कोई नजर नहीं आ रहा था कुछ। फिर मैं जब मैं यहां आया, यहां तो 10 साल पहले आया हूं 2007 में, यहां बैठ के नीचे बयान करता था, 8-10 आदमी बैठे होते थे, तो वो 8-10 के 8-10 वो 10-12 नियों के दे रहे, और वो जो 8-10 जितने बैठ रहे थे वो जैसे पहले दिन थे वैसे थे, वैसे ही, कोई चेंजिंग नहीं। तो मैंने इरादा किया छोड़ो यार ये क्या करना है, कोई और काम करो। तो फिर हुआ ये कि जब ये उस्मान जो है ना, जो मुफ्ती तारिक मसूद .com वेबसाइट के एडमिन है, इन्होंने वेबसाइट बनाई और फिर बयानात बाहर जाना शुरू हुए, तो वहाँ जो लोगों का रिस्पॉन्स आना शुरू हुआ ना, वो हटो बच्चों किस्म का था। फिर मेरा, मैं जब हज के लिए गया तो बाहर इतने लोग बयान सुन रहे हैं, किसी ने कहा मैंने दाढ़ी रख ली, ख़वातीन बहुत सी, मैंने पर्दा कर लिया, मैंने कहा यार इधर तो हम बैठे हुए थे कोई तो असर ही नहीं हो रहा था, तो वो ऑडियो बयान थे, तो वो इतने लोगों ने, उनकी जिंदगियां तब्दील हुई। अच्छा फिर हमारे ही जो कभी किसी भी किस्म के लिफ्ट कराने के लिए तैयार नहीं थे उन्होंने बताया कि लोग हमें लिफ्ट कराते हैं जब हम बताते हैं कि हम मुफ्ती साहब के पड़ोस में रहते हैं, यानी वो मुझे लिफ्ट नहीं करा रहे लेकिन लोग उनको लिफ्ट इसलिए करा रहे हैं। दिलचस्प वाक्य सुनाता हूँ, मैं जहाँ किराए पे रहता था ना, अभी तो घर मैंने चेंज कर लिया, तो जो हमारे मालिक मकान था
उनके बेटे ने कभी मुझे नहीं याद पड़ता सलाम भी किया हो श्री मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम, बस किराया लिया पतली गली से निकले। उसकी कहीं जॉब लग गई मलेशिया में, मलेशिया से उसका आना हुआ तो स्पेशल मुझसे मिलने के लिए आया घर के अंदर के आपसे मुलाकात करनी, हालांकि वो ऊपर वाले पोर्शन में मालिक मकान, नीचे हम, इतना करीब कभी मुलाकात के लिए नहीं आया। तो स्पेशल मिलने के लिए आपसे मुलाकात, मैंने कहा जी बैठे हैं घर में चाय हुए खैरियत, कह रहे यार मैं मलेशिया गया लोग मुझे बता रहे थे इनका बयान सुना करो। ठीक है, मलेशिया गया तो वहां लोग कह रहे थे इनका बयान सुना करो। तो मैंने कहा ये तो हमारे किराएदार हैं भाई। तो कह रहे फिर मुझे ख्याल हुआ कि थोड़ा सा आपसे सलाम दुआ कर लेनी चाहिए, समझ रहे हैं। असल में हर आदमी में हर चीज को समझने की सलाहियत नहीं होती, बाद में आप जिससे मेहनत कर रहे होते हो वो समझ ही नहीं रहा होता कि बंदा बोल क्या रहा है। तो जब आपकी बात फैलती है ना तो बहुत, देखो मुझे ये मिसाल तो नहीं देनी चाहिए मेरी क्या औकात, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में जब दावत दी तो पब्लिक की समझ में नहीं आ रहा था, मदीना वालों को दावत दी नहीं लेकिन समझ में आ गया, वो छुप छुप के आपके हाथ से आके बैत होने लगे और कहने लगे आप हमारे यहां आ जाएं हिजरत करके, हालांकि उनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत दी नहीं। तो वही बात है ना, हदीस में आता है रुब्बा मुबल्लगिन औ आम इंसान में, जिसको बात पहुंचाई जा रही है बाज़ दफा उसमें इतनी सलाहियत नहीं होती, इसलिए नबी ने फरमाया बात आगे फैला दो अगले में उससे ज्यादा सलाहियत, वो समझ जाता है कि ये मौलाना साहब कहना क्या चाह रहे हैं। मैं जब बयान करता हूं लोग क्या शादी शादी लगा के रखी है, क्या शादी शादी लगा के रखी है। अब जिनकी समझ में ये शादी का फलसफा आ गया ना, कह रहे हैं यार मौलाना साहब ने बात क्या की है, बहुत खानदानी, ये तो ऐसा इसके ना करने के तो नुकसानात बहुत ज्यादा हैं, तो तबाही है अगर इसको प्रमोट नहीं करते। जिनकी समझ में आ गया नहीं आया वो अभी एतराज करते रहते हैं। तो भाई आप कभी हमारे पास आके बैठ के जो सुनाना है सुनाएं, फिर जब हमारी सुनेंगे तो आपको पता चलेगा मुफ्ती साहब जो मिंबर पे बैठ के शादियों की बातें करते हैं पूरे कॉन्फिडेंस के साथ, पूरी जिम्मेदारी के साथ, तजर्बों के बाद, मुशाहिदे के बाद, कुरान और हदीस की नुसूस सामने रखने के बाद, और इन दलाइल का जवाब किसी के बाप के पास नहीं है, समझ रहे हो। ऐसे नहीं कि मुंह धोया उठ के मिंबर पे बैठ के शादी शादी शुरू कर दी, दलाइल है दलाइल, ठीक है ना। तो अब ये कि उसका क्लिप उठा के मुफ्ती साहब को भेज दो, फलाने का बयान उठा के देखो ये मुफ्ती साहब का दिमाग सेट हो जाए, तो अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ी बातें नहीं करते, हमारा दिमाग अल्लाह का शुक्र है सेट है। समझते हो कि नहीं समझते, तो यहां बैठ के फेंकने के लिए नहीं बैठे। तो हमारे जो दलाइल है, जो भी मैं दावा कर रहा हूं ना, जितने दावे मैंने किए हैं कर रहा हूं, मैं नहीं कह रहा कि इंसान से गलती नहीं हो सकती, उन दावों के पीछे बहुत मजबूत दलील होती है, कमजोर नहीं होती, बहुत मजबूत। हां ये जरूर है कि हर दलील हर बयान में नहीं आती, क्योंकि हर दफा दावे के बाद पूरे पूरे दलाइल हो तो पूरा बयान एक ही टॉपिक पर होता चला जाएगा। तो ये जो मैं चार चार शादियों पे चीख रहा हूं, दो दो तीन तीन शादियां करो, ये मजाक नहीं कर रहा, समझते हो गए नहीं। कोरोना वायरस के बारे में जो मेरा पहले दिन बयान था आज भी वही है, चेंज नहीं हुआ, और लोगों के बयान रोजाना क्या हो रहे हैं, चेंज हो रहे हैं। तो कोरोना तो चलो वो तो एक अलग किस्सा है, कोरोना को शादियों से ना मिलाएं आप। ये जो मैं बातें करता हूं ना दो दो तीन तीन, ये मजाक नहीं कर रहा, इससे जो तबाहियां फैल रही है ना निकाह ना करने से, वो तबाहियां अगर उलमा देख ले तो मैं समझता हूं डंडे ले लेके शादियां कराना शुरू कर दें आप लोगों की, डंडों से मार मार के कराएं। जितनी हमारे मुआशरे में जो तबाही फैल रही है ना, मैं नहीं कह रहा हर चीज के पीछे इस फलसफे का हाथ है, ना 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 ना, अगर आप गौर करेंगे ना 80% मुआशरे में तबाही सिर्फ देर से निकाह और एक बीवी पर इक्तफा का नतीजा है। 80% बहुत कुछ है, जिसकी 4-6 बेटियां हैं बैंकों से सूद ले रहा है, वो हज नहीं कर रहा, आप उसको 100 दफा बोलो हज करो, बोले भाई मैं 4 प्लॉट बेच के हज करने जाऊंगा तो बेटियों की शादी तुम्हारा बाप करेगा, इसका किसी मुफ्ती के पास कोई जवाब बोलो भाई नहीं है, किसी के पास जवाब नहीं है।
एक मौलाना साहब ने मसला बताया मुफ्ती साहब ने मिंबर पे कि अगर आपके पास प्लॉट है तो आप पे हज करना फर्ज है, बेटी की शादी पे बेटी को जहेज देना वाजिब। भाई जहेज तो कोई जरूरी चीज थोड़ी है, तो प्लॉट पे आपको हज करना फर्ज है, मसला भी किताबों में यही लिखा हुआ है। मैंने कहा हजरत जहेज देना यकीनन फर्ज नहीं है, गैर शरी रसम है, लेकिन एक बाप को मालूम है कि मैं प्लॉट बेच के हज करने जाऊंगा, मेरी बेटी की पहले ही शादी नहीं हो रही, तो एक जो शादी की उम्मीद थी कि कमबख्त दामाद का मुंह बंद कर दिया जाए जहेज देके, वो ऑप्शन भी आपने क्या कर दिया, खत्म। तो या तो उसका कहीं रिश्ता करा दें आप फ्री फोकट में बगैर जहेज के, या फिर मसले को तब्दील कर लें। नहीं यारी बात मेरा ख्याल है, ग्राउंड रियलिटी को देख के जो बात की जाती है वो अलग होती है, सिर्फ किताबों में देख के जो बात की जाती है वो अलग होती है। अब आप कह सकते हैं इसका मतलब किताबों में जो मसला लिखा मसला ही चेंज हो गया, यानी मसला तो किताबों में लिखा है कि किसी के बाद के पास इजाफी प्रॉपर्टी है, रहने के मकान की बात नहीं हो रही, अलग से एक प्लॉट रखा हुआ है और हज की दरख्वास्तें जाना शुरू हो गई, तो ऐसे आदमी पे हज करना फर्ज, इतने के प्लॉटों के हज हो सकता हो। मसला तो यही है, मसला चेंज नहीं होगा, लेकिन आप पब्लिक को जब ये मसला बताओगे तो लोग ये कहेंगे, और ये मुशाहिदा है कि जब आप ये मसला बताते हैं ना तो जिसकी दो चार बेटियां हैं वो कहते हैं भाई ये प्रैक्टिकली ये मुमकिन नहीं है, हज करने चले गए ये इनका होगा क्या। अब उलमा उसका जवाब देते हैं अल्लाह पे तवक्कुल करो अल्लाह बहुत बड़ा है। उलमा उसका क्या जवाब देंगे, आमतौर पर जो जवाब देते हैं भाई चार बेटियां शादी करने वाला कौन है, अल्लाह है। अल्लाह पे तवक्कुल उस वक्त होता है जब अल्लाह के हुक्म को पूरा किया जाए। नहीं यार ये बात यार क्या करें यार, अल्लाह के सिस्टम को पूरा फॉलो करेंगे फिर अल्लाह पे तवक्कुल करेंगे। अल्लाह ने कहा इन चार बेटियों की शादी ये जरूरी नहीं है कि किसी कंवारे से कराऊं मैं, दूसरी के लिए एग्री हो गए तो हो जाएगी, वरना मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं है, क्योंकि मैंने मर्द को ज्यादा निकाह की इजाजत इसलिए दी है कि मैं औरतें उसी हिसाब से पैदा करूंगा। अब अगर तुम एक एक करके बैठ गए हो तो ये तुम्हारी टेंशन है, ये मेरा कसूर नहीं है, फिर कोई गारंटी नहीं है, कोई नहीं होगी शादी, बैठे रहो जिंदगी सड़ा दो अपनी, बूढ़े हो जाओ मर जाओ, क्या करें यार। आप पुलिस में है ना अमेरिका की, अभी भी हैं, अमरीकी पुलिस बुलाएं यार, फोन करें, नहीं आएगी समझ में, भाई चीख रहे हैं हम 15 साल से चीख रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा लोगों के ये बंदा बोल क्या रहा है, को हल्का ले रहे हैं। बताओ बेटी की पैदाइश अजाबे जान बन गई है कि नहीं बन गई है, ऊपर ऊपर से खुश हो रहे हैं बच्ची पैदा हुई, अंदर से जो है ना लावा पकड़ा होता है, रो रहे होते हैं, मैंने देखा है रोते हुए लोगों को, एक एक बच्ची मुसीबत बन गई है भाई, फूल सुबह से शाम हमारे पास आते हैं, जितने लोगों के पास आते हैं यार बेटी ये शादी नहीं हो रही, बेटी शादी नहीं हो रही, शक्ल देख हर एक को चाहिए हुसन, बहुत खूबसूरत क्यों चाहिए, उसे पता है मिल जाएगी, समझ में आ रही बात, इतनी है होलसेल के हिसाब से अपनी मर्जी की मुझे मिल जाएगी। जब 2-3 निकाहों का रिवाज होता है तो मर्द को अपना मैयार गिराना पड़ता है, गरीब में भी करेगा वो, बेवा से भी करेगा, तलाक याफ्ता से भी करेगा। अभी मैं दलाइल पे नहीं जा रहा, वो तो दूंगा तो फिर बात लंबी हो जाएगी। तो मसला ये है कि वो हज पे प्लॉट बिकवा दिया तो वो बेड़ा बेचारे का क्या हो गया, गर्क वो और बुड्ढी होके बैठे हैं पहले से। अब या तो मसला चेंज कर दो, वो चेंज नहीं हो सकता, या फिर लोगों को अल्टरनेट हल दो, भाई 3-4 बेटियां हैं प्लॉट बेचो, हम इसकी किसी दूसरी वाले से शादी करा देंगे, कमारे से नहीं हो रही ना, दूसरी शादी दूसरी बीवी बनने के लिए तैयार हो जाए बगैर जहेज में, क्योंकि दूसरी के लिए मर्द को लिख नहीं कराती लड़कियां, दूसरी शादी होती है औरत की शर्तों पे, मर्द की शर्तों पे नहीं होती। आप आज बोलो मुफ्ती साहब हमारी दूसरी करा दो तो हो जाएगी आपकी, लेकिन फिर आपकी शर्तों पे नहीं होगी, क्योंकि औरत शोकन कबूल कर रही है तो फिर उसकी शर्तों पे होगी। नहीं आ रही बात, दूसरी पे औरत मेहर मांगती है, इतने तोले सोना चाहिए, घर अलग चाहिए, समझते हो कि नहीं समझते, माना खर्चा कितना देगा बता भाई, लिख के दे, ठीक है ना, यही पता चल जाता है कि इन तिलों में तेल नहीं है।
तो संजीदा नहीं होते फिर सेकंड मैरिज में, कहते हैं छोड़ो यार एक ही ठीक है। तो हम ये कह रहे हैं कि भाई इसका हल ये है, जो चार चार छह छह बेटियां बैठी हुई हैं, प्लॉट बिकवा के हंसते भेजो और इनको दूसरी पे देने के लिए तैयार। तो बंदा तैयार होता है ना, कोई वो कह रहा आगे बंदा तैयार नहीं है दूसरी करने के लिए। नहीं यार यार क्या करें यार, वो बंदा तैयार नहीं है दूसरी करने के लिए। आप कह सकते हो हम सब तैयार हैं, असल में तैयार हो पेड़े खाने के लिए फ्री फोकट में, खर्चा देने के लिए तैयार नहीं, अलग घर देने के लिए तैयार नहीं, बारियां देने के लिए तैयार। हर आदमी की शर्त है छुप के शादी करूंगा, पहली वाली को पता ना चले, छुप के करूंगा मजे उड़ाने के लिए है ये, जिम्मेदारी लेने के लिए नहीं, छुप के करूंगा पहली वाली को कयामत तक पता ना चले, जिस दिन पता चला छोड़ दूंगा। नंबर दो, पूरा खर्चा नहीं उठाऊंगा मैं, थोड़ा थोड़ा उठाऊंगा। अभी एक कल किसी कमबख्त का, अभी मैंने रिश्ते के लिए एक साहब को बिठाया ना, अपने बहनों ही है मेरे आरिफ साहब, उनको मैंने बिठाया। मैंने कहा रिश्ते मेरे पास टाइम नहीं है भाई, उनको मैंने बिठा दिया। मैंने कहा यार तुम, वो मुझे अजीब अजीब किस्से सुना रहे हैं, कह रहे बेवा जवान खातून है, उनके लिए एक रिश्ता देखा हमने, वो बंदा दूसरी कर रहा है, दूसरी पे वो ये कह रहा है बेगम साहब से कि मिठाई का खर्चा आप उठाएंगे या हम उठाएंगे, मिठाई का खर्चा आपकी तरफ से होगा या। मैंने कहा इसको ये खातून से बोलो इस कमबख्त से हां नहीं करना। नहीं यार बात, कमबख्त तेरे पास मिठाई खिलाने के पैसे नहीं है, तू दूसरी बीवी पालेगा कैसे यार, तुझे शर्म नहीं आती? तो मिठाई का डब्बा तो पूछ रहा बीवी से कि मिठाई का डब्बा आपकी तरफ से आएगा या। यार पुलिस बुलाओ, क्या हो गया भाई? आप लोग को गुस्सा नहीं आ रहा ये बातें सुन के? गुस्सा आ रहा है मौली खान साहब? नहीं आ रहा गुस्सा? गुस्सा ही नहीं आ रहा, कहां से आए आप? नहीं ऐसे आदमी पे गुस्सा आ रहा है मुझे तो खुदा की कसम, अभी मेरे जज्बात बन रहे हैं, फिर मेरा दिल चाह रहा है चमाड़ लगाऊं। आपको आ रहा है? आपको समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूं? इस सड़े पे गुस्सा रागले के ना रागले, आ रहा है ना? आपको तो ज्यादा गुस्सा आएगा, क्या ख्याल है? पठानों में तो बिल्कुल ही औरत की कमाई को पता नहीं क्या समझते हैं वो लोग, तो वो तो कहते हैं हम खिलाएगा। तो ये तो बात गुस्से वाली है। मैंने कहा इस कमबख्त को नहीं करने देना, मिठाई का डब्बा पूछ रहे किसके खर्चे पे आएगा। ओ भाई जब तू दूसरी कर रहा है तो तू बोले भाई कि अब ये मैं अपनी जिम्मेदारी पे कर रहा हूं, आप घर मेरी जिम्मेदारी है, रेंट पे लेके दूंगा है भाई, मिठाई विठाई के डब्बे तो हमने ही खिलाने हैं, तो मर भी खिलाएगा ना, खर्चा बताएं कितना होगा महाना, तो मैं बता सकता हूं कि इतना अफोर्ड कर सकता हूं कि नहीं कर सकता, इस पे बात हो। वो मिठाई पे भी वो उस पे डाल रहे हैं, आगे तो इससे बड़े बड़े पहाड़ खड़े हैं। ये वाली दूसरी नहीं चाहिए भाई, सही है ना? इससे तो सारे दुनिया तैयार हो जाए। एक और बेवा खातून इसी हफ्ते पीछे पड़ी हुई है, पीछे जवान खातून थी, मेरे घर वाले मेरी शादी नहीं कर रहे, मेरे घर वाले मेरी शादी नहीं कर रहे, मेरे घर वाले मेरी शादी नहीं करने दे रहे। तो एक 22 साल का जवान आदमी है, लड़का है, शादी भी तो नहीं, वो मुझसे शादी कर रहा है और मैं उससे छुप के शादी करूंगी क्योंकि मेरे घर वाले मेरा निकाह करने के लिए तैयार नहीं है। वो कह रहे हैं तुम्हारे जब बच्चे हैं तुम्हें शादी करने की जरूरत है। मैंने कहा तो जुल्म कर रहे हैं। उसने बताया मैं रोती हूं, मैं तन्हाई से बेजार आ गई हूं, और रो रही थी खुदा की कसम फोन पे रो रही थी, और मैं छत पे जाके बैठती हूं, सितारे देखती हूं, गिनती मैं, यानी डिप्रेशन में जा रही हूं मैं, घर वाले थोड़ी समझते हैं ये चीजें। तो अब एक लड़का तैयार हुआ है 22 साल का, मैंने उस खातून से कहा, मैंने कहा देखें वो अपने घर वालों को बता के कर रहा है या छुपा के। उसने कहा बता के नहीं कर रहा, छुपा के कर रहा है। मैंने कहा मुझे नंबर दो उसका। बंदे से मैंने लौंडे को फोन किया, मैंने कहा तू इस खातून से शादी कर रहा है, तूने मुस्तकबिल में सोचा क्या है? छुपा के रखे थे, कह रहे हाँ मेरे घर वाले कौन सा करने दे रहे हैं मुझे, वो भी नहीं करने दे रहे, तो मजबूरन मैं छुप के कर रहा हूं। मैंने कहा अच्छा एक बात बताओ, ठीक है निकाह से किसी का बाप किसी को जब खानदान वाले तमीज से नहीं करने दे रहे हो छुप के कर लो, बिल्कुल जायज है, कोशिश तो करो, लेकिन इसके साइड इफेक्ट पे पहले सोचा हुआ है क्या होगा? कह रहे क्या होगा? मैंने कहा जब तुम यहां शादी करोगे पकड़े गए तो क्या होगा? तुमने अभी छुप के की है ना, रखोगे उसको, किसी दिन देख लिया फिर क्या होगा? कह रहे फिर क्या होगा? कुछ भी नहीं, मैंने तो सोचा ही नहीं। मैंने कहा फिर तेरे बाप को भी इसको रखना पड़ेगा, ये बता दूं मैं। समझ में नहीं आ रही बात। देखो इस तरह बात किया करो रिश्ते वालों से, नरम लहजे में बात,
ये तो मैंने बाप की बात नहीं की उससे, वो तो आखिर में आके, लेकिन शुरू में तो बड़े तमीज से मैंने कहा अगर आपके वालदैन को पता चल गया तो ये नहीं होगा कि आप इसको छोड़ दें, क्योंकि पहले एक दफा बेवा हो चुकी है, दोबारा तलाक का धब्बा लगेगा। मैंने कहा दम है, चलो छुपा दिया, माँ बाप नहीं करने दे रहे, लेकिन जिस दिन वालदैन को पता चला, ये बयान शुरू हो गया मेरा, जहन में रखें, जिस दिन वालदैन को पता चला तो उस दिन आप तो फौरन साइड पे पतली गली से निकल लोगे, उसका तो बेड़ा गरक। क्या ख्याल है, पहले एक दफा बेड़ा गरक हो चुका है, दोबारा? कह रहे ये तो मैंने सोचा ही नहीं। मैंने कहा नंबर दो, औलाद हो गई तो? मैंने कहा अगर हमल ठहर गया और बच्चा हो गया तो? मैंने कहा तुम उस बच्चे के बाप हो गए, खर्चा उठाओगे, नादरा में लिखवाओगे कि ये मेरा बच्चा है, या बाप लेस बच्चा रहेगा? अरे ये तो मैंने सोचा नहीं। मैंने कहा शर्म नहीं आती तुम्हें, एक लड़की को उल्लू बना रहे हो, बेवकूफ बना रहे हो, जज्बात से चल। फिर मैं उस खातून को फोन किया, वो खातून बयान सुनेगी, ये जो मैं बयान कर रहा हूं ना सुनती है पाबंदी। उस खातून को मैंने फोन किया, ये ठीक बंदा, बोलो भाई नहीं है, ये उल्लू बनाएगा, कुछ दिन आपको इस्तेमाल करके टिश्यू पेपर की तरह डस्टबिन में, अरे बोलो यार, फेंक देगा। लेकिन खवातीन पे ना आजकल इश्क और मोहब्बत के जुनून ऐसे सवार होते हैं कि इनको उल्लू बनाना दुनिया का सबसे आसान काम है। नहीं जी एक्चुअली वो बहुत अच्छा आदमी है, एक्चुअली मैंने तो उसको बहुत तरह से पढ़ के देखा है, मैंने तो एक्चुअली वो एक्चुअली, मैंने कहा भाई एक्चुअली एक्चुअली कुछ नहीं होता, उसके पास मेरे सवालात के जवाब नहीं है। नहीं देखे एक्चुअली वो तो इंसान है, ऐसा ऐसा। मैंने कहा कर लो, जो जाओ भाड़ में, हमें क्या, जब तुम्हें इंसान का बच्चा बनके बनाना चाह रहे हैं तुम्हारी, नहीं उन्होंने कर ली शादी। एक हफ्ते बाद फोन आए, वो तो उल्लू का पट्टा है, वो तो यूं है, वो तो फलाना है, वो तो डिमकाना है, गालियां दे रही हैं, और मैं जा रही हूं उसके घर, मैं लड़ूंगी, मैं ये करूंगी, मैं वो करूंगी। तो ये हो रहा है दूसरी, क्योंकि तमीज का आदमी जब शरीफ लोग इज्जतदार लोग हिम्मत नहीं करेंगे तो ये लौंडे लपाड़े क्या होंगे, सही है ना, ये लौंडे लपाड़े जाएंगे इस फील्ड में आगे। तो अब मुझे एक बात बताओ, किसी आलिम के पास, किसी मुफ्ती के पास इस जैसी लाखों बेवा औरतों का कोई हल है जो ये कहते हैं नहीं एक्चुअली दूसरी में तो बड़े मसाइल हैं, बड़े खर्चे और बड़ी, नहीं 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 इस जमाने में नहीं करनी चाहिए, इसका मतलब इन औरतों का बेड़ा गर्क कर रहे हैं। और ऐसी बहुत सी कंवारियां भी हैं, तो होना ये चाहिए स्टाइल आपका, भाई करना है ये काम, समझ, इज्जतदार लोगों को, जिम्मेदार लोगों को ये काम करना है और जिम्मेदारी पूरी करके करना है। अदल नहीं हो सकता, तेरा बाप भी अदल करेगा, क्यों नहीं हो सकता अदल, ऐसे होना चाहिए स्टाइल, भाई क्यों नहीं हो सकता अदल। तो जो तुझे केडू पहाड़ी पे बोलो तू चढ़ के आ जाएगा, केडू पहाड़ी पे चढ़ के आ चढ़ जाएगा ये, तुझे बोलो वीलियां लगा लो या नहीं लगा ले, कितने को सर फट चुके हैं फिर भी वीलियां लगाते हैं, इसे बोलो ये कर लो ये कर लेगा, सारे बड़े बड़े काम सियासत में खड़े हो जाओ खड़ा हो जाएगा, ये सारे काम नौजवान से करवाओ जिसके लिए बड़ी हिम्मत चाहिए, ये करने के लिए तैयार है। दूसरी शादी की बात आएगी तो बजाय हिम्मत बढ़ाने के हिम्मत घटाई जाती है, हिम्मत दिलानी चाहिए, भाई कर यार, किसी बेवा को किसी तलाक याफ्ता को सहारा दे, सवाब है, डंडे की चोट पे कर ऐसी की तैसी, जिसने जो उखाड़ना है उखाड़ ले, कर ऐसे यार, अल्लाह मदद करेगा, निकाह करने वाले की मदद से किसने वादा किया है, अल्लाह ने, ऐसी की तैसी देखा जाएगा यार, देखते हैं किसी के बाप ने दम में रोक के दिखाए, कल तेरी बेटियों को भी जरूरत पड़ सकती है, तेरी बहनों को भी जरूरत पड़ सकती है, ऐसे स्टाइल क्या होना चाहिए। ये रहने वो भी 15 साल हो गए हिल नहीं रहे अपनी जगह से, हिल नहीं रहे, तो फिर वही मम्मी डैडी का स्टाइल है यार, एक्चुअली यूं, तो बैठे रहो फिर आराम से, कौम की औरतों का बेड़ा गरक कर दो, और ये सिर्फ कौम की औरतों में तुम्हारी अपनी बेटियां भी दाखिल हैं, ये बता दूं मैं, वो भी दाखिल हैं, कल उनके साथ भी ये मसाइल हो सकते हैं जो दूसरों के साथ हैं। तो बच्ची की पैदाइश एक अजाब बन गई है भाई, और फिर ग्रोथ रोकने का नतीजा क्या है कि दो बच्चे ही अच्छे, उसमें जिसके बेटियां हो गई वो बेटे की लालच में बढ़ाता है, उसके वैसी छेछे हो जाती हैं, वो और टेंशन में। तो इन मसाइल का किसी के बाप के पास कोई जवाब नहीं है, समझ में नहीं आ रही मेरा ख्याल है बात। तो ये बातें मैं करता था, लोग कहते थे पागल हो गया है, अब शुक्र है बहुत से समझदार लोग भी सुन रहे हैं, कह रहे हैं यार वेल डन, कीप इट अप मुफ्ती साहब, बिल्कुल खानदानी जाने दो।
समझते हो? तो कहां से कहां बात चली थी। तो मैं ये कह रहा था, मुझे जो मोटिवेट किया है या मोटिवेशन मिली है वो लोगों के कमेंट्स पढ़ता हूं मैं पाबंदी। जो नेगेटिव कमेंट्स होते हैं वो भी पढ़ता हूं, उससे अपनी इसलाह का मौका मिलता है कि यार ये बात गलत हो गई, आइंदा सही कर लो। मैं तो उलमा से कहता हूं अपने बयान जरा यूट्यूब पे डालो, फिर पता चलेगा कितने कितने पानी में हो, ठीक है ना? क्योंकि मुरीदीन जो आपके दाएं में बैठे हैं ना, वो आपकी हर उल्टी सीधी चीज को भी क्या कह रहे होते हैं, वेल डन, कीप इट अप, हजरत जी वेल डन। वो चूंकि हजरत जी समझते हैं आप, जब ओपन बयान जाएगा ना तो फिर यूट्यूब पे कुछ हजरत जी समझेंगे, कुछ न्यूट्रल होते हैं, कुछ आपके अगेंस्ट होते हैं। वो जो कमेंट्स आते हैं ना वो होते हैं बैलेंस होता, पता चलता है आप किधर जा रहे हो। तो खैर कहां से कहां बात चली गई भाई। तो ये भी तफसीर के जो लेक्चर मेरा चला है ना, इसमें भी माशाल्लाह जब लोगों के कमेंट्स आए, और अभी देखो रिजल्ट माशाल्लाह 70 लोगों ने 100 नंबर लिए, इनमें बहुत से 99 वाले हैं जिनके हमने नाम लिए ही नहीं, बहुत से 98 नंबर। तो एक तसल्ली मिलती है कि अल्हम्दुलिल्लाह काम, बोलो भाई, हो रहा है। तो अल्लाह मरने से पहले पहले कुछ दीन का काम ले ले। सबसे ज्यादा दुआ जो हमारे बड़ों ने हमें सिखाई है वो ये दुआ है कि अल्लाह से ये दुआ मांगा करो कि ए अल्लाह अपने दीन की इखलास, आफियत, कुव्वत और हिम्मत, ये चार चीज़ों। हमारे हजरत ये दुआ अपने लिए करवाया करते थे, हमसे कहते थे मेरे लिए ये चार दुआएं मांगा करो, ये दुआ मांगा करो यूं, ए अल्लाह इखलास के साथ, क्योंकि इखलास के बगैर जितना भी काम हो जाए आखिरत में क्या है, जीरो। इखलास के साथ, कुव्वत के साथ, यानी ऐसा ना ढीले ढीले तरीके से काम हो, काम क्या हो, ताकत हो उस काम में, हिम्मत हो, सुस्ती ना हो, इखलास, आफियत और आफियत, आफियत का मतलब फितनों से बचा के रखे अल्लाह ताला, बाज़ दफा कामों के साइड इफेक्ट बहुत ज्यादा हो जाते हैं। तो इखलास, आफियत, कुव्वत, हिम्मत के साथ अल्लाह दीन का बहुत ज्यादा काम ले ले। पहले एक शागिर्द ने हजरत को कहा मैं अपने लिए दुआ मांगता हूं, अल्लाह मुझसे दीन का सबसे ज्यादा काम ले। तो हजरत ने फरमाया ये आप अपने लिए दुआ मांग रहे हो, दूसरों के लिए बद्दुआ, यानी दूसरे उलमा आपसे कम काम लें, ठीक है ना? तो अल्फाज ये मुनासिब नहीं है। तो यूं दुआ मांगा करो कि अल्लाह इखलास, आफियत, कुव्वत, हिम्मत के साथ दीन का बहुत ज्यादा काम ले लो। समझ में नहीं आ रही मेरे ख्याल है बात। तो सबसे ज्यादा के बजाय क्या कहना चाहिए, बहुत ज्यादा काम ले ले, और ऐसा काम ले फिर अगली दुआ के अल्फाज क्या है, उन कामों को मेरे लिए, मेरे वालिदैन के लिए, मेरे अकाबिर और असातिज़ा के लिए, कयामत तक के लिए सदका जारिया बना दी। यदि काम ऐसा हो कि उसका असर कयामत तक जारी रहे, जैसे हमारे शेख मुफ्ती रशीद अहमद साहब के लिए हम ये दुआ उनकी जिंदगी भी मांगा करते थे अब भी, तो उन्होंने ऐसे काम छोड़े हैं, ऐसे बंदे तैयार किए और ऐसे इदारे कि हमें अल्लाह की रहमत से उम्मीद है कि वो इदारे कयामत तक अफराद पैदा करते रहेंगे, जो हमारे शेख के लिए सदका जारिया बनेगा, हजरत के वालदैन के लिए भी, क्योंकि हजरत को मदरसे में डालने वाले, तरबियत करने वाले उनके वालदैन थे ना। तो ये जो पौधा लगाया ये तो वालदैन ने लगाया ना, और हजरत के असातिज़ा जिन्होंने उन पर मेहनत करके उनको हजरत बनाया, तो इन सब का हिस्सा है ना इसमें। तो हम तो देखते हैं कि हजरत के हक में ये दुआ अल्हम्दुलिल्लाह कबूल होती हुई नजर आ रही है। तो हम अपने लिए भी और आपसे भी कहते हैं भाई, कोई भी उमरा करने जाता है, हज करने जाता है, मुफ्ती साहब आपके लिए क्या दुआ करूं मैं, कहता हूं वो चार शादियां वाली, मजाक कर रहा होता हूं कि मेरी चौथी शादी दुनिया की सबसे बड़ी तमन्ना है वो मजाक है, उस पर भी लोगों ने क्लिप बना बना के ना उसका भी मजाक बना लिया। तमन्ना तो है वो, तो इतना भी मजाक नहीं है कि उसकी कोई वैल्यू नहीं है, ऐसा ना आप सीरियस हो जाए तो। लेकिन वो कोई इतना अहम मसला नहीं है। असल मसला मेरा जो हमारी जो कोई हज पे जाता है, उमरे पे जाता है, मुफ्ती साहब दुआ करें, दुआ क्या करनी है आपके लिए, तो मैं उसे एक दुआ का कहता हूँ, भाई मेरे लिए दुआ करो अल्लाह मुझसे इखलास के साथ, आफियत, कुव्वत और हिम्मत के साथ अपनी मर्जी के मुताबिक, ये मैं कहना भूल गया था, दीन का खूब खूब काम ले ले, और उस काम को मेरे लिए, मेरे वालदैन के लिए और मेरे जो मशाइख और असातिज़ा हैं उनके लिए अल्लाह क़यामत तक के लिए उसे सदका जारी है। ये अगर दुआ कबूल हो गई तो हटो बच्चों हो गया काम। तो क्या हो गया भाई, हमारी जिंदगी का मकसद क्या हो गया, हासिल हो गया। और ये दुआ कबूल नहीं हुई तो भाई पैसा तो जरदारी से ज्यादा हम कमा नहीं सकते, क्या ख्याल है? हुकूमत जरदारी से बेहतर हमारी 5 साल ऐसे सदर बने हजरत, कोई खतरा नहीं था, वरना जो भी बना है दूसरे ने टांगे खींचने की कोशिश की। 5 साल पाकिस्तान के पहले
कामयाब सदर और शायद आखिरी भी हूं। क्या ख्याल है? अल्लाह ने पैसा भी दिया और अल्लाह ने हुकूमत भी टाइट दी। चलो जरदारी साहब को छोड़ो, आप आ जाओ कारून की तरफ। कारून से ज्यादा हम पैसा नहीं कमा सकते, फिरौन से ताकतवर हुकूमत हम बना नहीं सकते। तो आप मेरे लिए अगर दुआ मांग लेंगे, अल्लाह मुफ्ती साहब को इतना पैसा दे जितना कारून को मिला, तो कारून हंसेगा, भाई मैंने क्या कर लिया उस पैसे से, मैं मर गया, तुम भी क्या होगा मुफ्ती साहब, पतली गली से निकल लोगे, ठीक है ना। तो कारून को ना हंसाएं। और अगर हम आपसे ये कहें यार दुआ करो मुफ्ती साहब के, मुफ्ती साहब को ऐसी हुकूमत मिल जाए, लोग कहते ना मुफ्ती साहब आपके ये फायदा हुआ तो क्या चाहिए, मैं कहता हूं दुआ चाहिए। अब मैं दुआ के बोलूं यार ऐसी दुआ करो कि फिरौन जैसी हुकूमत मिल जाए, इतनी पावरफुल, तो फिरौन हंसेगा, अबे मुझे मिल गई वो हुकूमत ही मेरे गले पड़ गई, ना मिलती तो शायद जन्नत में चला जाता। तो भाई ना हुकूमत मकसद है ना दौलत मकसद, नहीं होना चाहिए ये। ये मैं इसलिए बता रहा हूं, आप ये जज्बा पैदा करें अपने अंदर, अपने लिए भी दुआ मांगा करें और अपनी औलादों को भी इस रास्ते पर डालें। बेटा दीन का काम, अगर तुमसे अल्लाह ने दीन का काम ले लिया तो कामयाब हो, नहीं लिया तो भाड़ में जाइए दौलत, भाड़ में जाइए। थोड़ा सा स्टाइल हमारा चेंज है, वो आदमी तो गुस्सा आ गया ना, मिठाई के डब्बे के पैसे मांग रहा था, उसकी वजह से अब मेरा पूरा स्टाइल ही चेंज हो गया है। भाई उसका रिश्ता तो नहीं कराया मिठाई के डब्बे वाला, वो बैठे हैं आरिफ साहब, उनको रिश्तों का काम दिया हुआ है, फरिश्ते जैसे हैं ये, रिश्तों का काम इनको रख दिया। ये मेरे बचपन के दोस्त हैं लंगोटी यार, और मेरे बहनोई भी हैं, और हमारे यानी आठवीं क्लास से हम एक ही डेस्क पे बैठे बैठे पढ़ते पढ़ते कॉलेज और थे वो बहुत। तो इन्होंने बताया, वो कह रहे हैं मिठाई का डब्बा, वो कह रहे तुम दोगी या मैं दूंगा, वो खातून से कह रहा था। मैंने कहा ये रिश्ता खत्म करवा भाई, मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं अगर तूने ये शादी करवा दी। वो मरे बेचारी, वो टेंशन में आ जाएगी औरत बाद में, फिर हर दफा पूछेगा बेगम नाश्ते के लिए दो अंडे ले आऊं, इस दफा दो अंडे मैं लेकर आऊं या आपने मंगवाने, फिर वो हर दफा यही होगा मुसीबत। देख जिम्मेदारी नहीं उठा रहा तो भाई तू किस तू फिर करने क्या रहती। तो हाँ, तो देखो ये दुआ मांगा करो अल्लाह ताला से, ए अल्लाह दीन का काम। देखो जो चीज सबसे कीमती होती है ना, वो सबसे महबूब को वो चीज दी जाती है ना। अरे आप अगर गिफ्ट देना चाहते हो तो सबसे कीमती गिफ्ट अपने सबसे महबूब दोस्त को दोगे। तो ये जो दुनिया जब अल्लाह ने बनाई और इंसानों को भेजना शुरू किया, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर कयामत तक आखिरी जो इंसान आएगा, किसी को अल्लाह ने हुस्न और जमाल दिया, किसी को अल्लाह ने सेहत दी, कौम आद और कौम समूद को सेहतें बड़ी, खजूर के तनों जैसे तो उनके कद हुआ करते थे, किसी को अल्लाह ने बेतहाशा दौलत दे दी। लेकिन अल्लाह के जो सबसे महबूब लोग होते हैं वो पैगंबर होते हैं। पैगंबरों को अल्लाह ने कहा आपको मैं अपना पैगाम लोगों तक पहुंचाने के लिए सेलेक्ट कर रहा हूं, आपकी बेसिक जिम्मेदारी क्या है, क्या आप मेरा पैगाम लोगों तक, बोलो ना भाई, पहुंचाएंगे। और उसमें आप जो पैगाम पहुंचाएंगे उसमें पैगाम पहुंचाना भी आपकी जिम्मेदारी, उस पैगाम पहुंचा के उस पर मोटिवेट करना कि उस पैगाम को कबूल करने के लिए लोग तैयार हो अमलन, ये भी किसकी जिम्मेदारी, बोलो ना, आपकी। यानी उनको तभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजाइल भी बताए ना हमें अमाल के, यतीम की कफालत का ये सवाब, पैगाम पहुंचाया यतीम की कफालत पे अल्लाह खुश होता है, मोटिवेट किया मुख्तलिफ तरीकों से, खुद यतीम को पाला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, बेवा औरत से निकाह करके यतीम पाल बच्चे पाले, ये क्या कर रहे हैं, मोटिवेट कर रहे हैं और वईदे सुना रहे हैं कि ये अजाब है और ये सवाब है। तो यानी अमल पे उभारना भी पैगंबर की जिम्मेदारी, और तीसरी जिम्मेदारी कानून बताना कि ये हलाल है और ये हराम। तो उलमा की तीन ही जिम्मेदारियां होती हैं। अल्लाह का कानून बेसिक तो दो बनती हैं, अल्लाह का कानून बताना कि ये हलाल है ये हराम, और उस कानून पे क्या करना, मोटिवेट करना। उस मोटिवेशन में जो एतराजात हैं अहले बातिल के उनके जवाबात भी आ गए, जो इस्लाम पर एतराजात होते हैं मसाइल पर एतराज, वो सब चीजें। तो देखो जिसको ये सिफत हासिल हो गई ना, तो ये इससे बड़ी खुदा की कसम कामयाबी कोई नहीं है, क्योंकि ये काम अल्लाह पैगंबरों से लेता है, पैगंबरों से। समझते हो कि नहीं समझते? तो अब क्या है कि पैगंबरों से अल्लाह को मोहब्बत सबसे ज्यादा, लिहाजा पैगंबरों में कदरे मुश्तरक क्या है कि अल्लाह का पैगाम पहुंचाएंगे भी और उस पर लोगों को खड़ा करने की कोशिश भी करेंगे। सिर्फ पहुंचाएंगे नहीं, पहुंचाना होता ना तो ऐसे
पढ़ के चले जाते, भाई ये भी है ये भी है, कानून की किताब है ये पढ़ लेना खुद ही जाके, उसको मोटिवेट करना भी। अब पैसा ये अल्लाह की नजर में किसकी वैल्यू नहीं है, ये कभी दिया भी जाएगा कभी नहीं भी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं दिया, 40 दिन घर में चूल्हा जलता ही नहीं। सुलेमान अलैहि सलाम को बेतहाशा दे दिया, इतना दे दिया इतना दे दिया कि अल्लाह ने ऐलान कर दिया कि सुलेमान को जितनी दौलत मिली और हुकूमत मिली, कयामत तक किसी को ना इतनी दौलत मिलेगी ना ऐसी हुकूमत। दोनों अल्लाह के पैगंबर हैं, एक को गुर्बत में रखा जा रहा है और एक को दौलत में। इसमें अल्लाह ने बता दिया कि मेरी नजर में दौलत और हुकूमत ये सेकेंडरी है, ये सानवी चीज है, असल चीज है मकसद को फोकस करना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुर्बत में अपने मकसद को पूरा किया दावत का काम, और सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दौलत के होते हुए अपने मकसद को पूरा किया। उनके बारे में भी अल्लाह ने फरमाया निअमल अब्द, क्या खूब बंदा था सुलेमान, हालांकि बादशाहत भी थी और ऐसा जाहो जलाल, लिबास शाहाना, ताज शाहाना, तखत ऐसा शाही था ना सुलेमान अलैहिस्सलाम का कि हम और आप होते और सुलेमान अलैहिस्सलाम का तखत देखते तो हम बोलते कि ये जैसे आज किसी अच्छी गाड़ी में लोग उलमा को देखे ना तो कहते हैं फजूल खर्ची है, तो मैं कहता हूँ ये सुलेमान अलैहिस्सलाम को तख्त पे देख लेते तो क्या कहते ये, क्योंकि उसके तो हीरे जवाहरात जड़े हुए थे। मलका सबा आई हैरान हो रही है, ऐसा तख्त तो इतनी तरक्की के बावजूद हम भी नहीं बना सके, तो आप तो कहते हो फजूल खर्ची है। सुलेमान अलैहिस्सलाम कहते हैं गरीब आदमी इस वक्त ऐसी ही बात करता है। सुलेमान अलैहिस्सलाम कहते हैं ये तुम नहीं कह रहे, ये कौन कह रहा है, तुम्हारी गुर्बत, पैसे नहीं है तो फिर ऐसी बातें ही अच्छी लगती हैं। अब पैसा है तो भाई हीरे जवाहरात भी होंगे, क्या ख्याल है भाई। तो भाई जिस आलिम के पास पैसा है वो लैंड क्रूजर में घूमे, आपको क्या तकलीफ है, नहीं है तो रक्षे में जाए चिंची में जाए तो भी कोई एतराज नहीं है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गधे पे सवारी फरमाई है, सुलेमान अलैहिस्सलाम हवाओं पे आलीशान तख्त पे, तो ना वो अमल बुरा ना ये अमल बुरा। उनके पास पैसा था, उन्होंने आलीशान तख्तों पे सफर किया। हमारे नबी को अल्लाह ने खुद आपने गुर्बत मांगी, मुझे नहीं पैसा चाहिए मुझे गुर्बत चाहिए, तो अल्लाह ने कहा ठीक है आपको। तो अल्लाह की नजर में इसकी वैल्यू ना गुर्बत की ना दौलत की वैल्यू नहीं, ये तो सब उनसे भी छिन गई सुलेमान अलैहिस्सलाम से, क्या ख्याल है भाई। और हमारे नबी उसी गुर्बत में दुनिया से चले गए। मकसद सुलेमान अलैहिस्सलाम ने भी पूरा किया जो आपको दिया था, वो क्या था, रिसालत, अल्लाह का पैगाम लोगों तक पहुंचाना, ऐसा खानदानी तरीके से पहुंचाया ना सुलेमान अलैहिस्सलाम ने, क्योंकि वसाइल जब बहुत ज्यादा थे ना तो दावत का स्टाइल ही चेंज हो गया था सुलेमान अलैहिस्सलाम का। देखो जब आपके पास पावर ज्यादा होती है तो दावत का अंदाज उसी पावर के हिसाब से होता है भाई। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिकमत मसलहत से चल रहे हैं क्योंकि वसाइल कम है। सुलह हुदैबिया में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैर मुस्लिमों की शराइत तस्लीम कर रहे हैं कि भाई वसाइल कम है फिलहाल जंग को क्या करो टालो। सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने वसाइल बहुत ज्यादा दिए, मकसद दोनों का एक है। ये बताया जा रहा है कि विजन चेंज नहीं होगा, जो विजन तक पहुंचने के जराए हैं वो चेंज हो सकते हैं, वो हर जमाने में चेंज होंगे। सुलह हुदैबिया में इसलिए चेंज थे कि भाई मुसलमान कमजोर काफिर ताकतवर, आपने कहा अभी जंग को टालो, 1400 सहाबा मौत में बैठ कर चुके हैं लेकिन अगर ये शहीद हो गए तो मेरे पास लोग कहां होंगे ऐसे मुखलिस, इनकी जिंदगी बचाओ, तो बचाने के लिए उनकी शर्तें मानी जा रही हैं। सुलेमान अलैहिस्सलाम के वक्त पास जो ग्राउंड रियलिटी थी वो ये थी, हुदहुद भी आपके ताबे, चींटियों की जबानें समझ रहे हैं, जिन्नात आपके ताबे हैं, वहां सुलह हुदैबिया की जरूरत, बोलो भाई नहीं। अंदाज देखो सुलेमान अलैहिस्सलाम का, मलका यार ये मौजू से हटकर मुझे मजा बड़ा आता है कि ये वाकया सुनाने में। सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मलका सबा का पता चला, एक पावरफुल हुकूमत है, बड़ी ताकतवर, बहुत ताकतवर, लेकिन जाहिर है सुलेमान अलैहिस्सलाम से ज्यादा ताकतवर नहीं थी। सुलेमान अलैहिस्सलाम को हुदहुद ने आगे बताया कि हजरत आप कह रहे हैं मैंने पूरी दुनिया में अल्लाह के दीन को गालिब कर दिया है, सारी दुनिया में इस्लामी हुकूमत कायम कर ली है, आपको पता ही कोई नहीं, उधर एक औरत है जो लोगों पे हुकूमत कर रही है और वो सूरज की को सजदा करते हैं, ये हुदहुद रिपोर्ट पेश कर रहा है, और हुदहुद को एतराज हो रहा है कि अल्लाह को छोड़ के किस पे इसको सजदा कर रहे हैं, सूरज को, और इतनी बड़ी आपकी गवर्नमेंट है आपको पता ही कोई नहीं। सुलेमान अलैहिस्सलाम हैरान हो गया, भाई ये तो अजीब बात कर रहा है, ऐसा है या नहीं है पहले तफ्तीश करो। अब बोला कि ये खत लेके जा, अब खत में वसाइल है ना तो दावत का अंदाज
वही जो अमेरिका का अंदाज आजकल है, अमेरिका ने जनरल मुशर्रफ को फोन किया, भाई उधर जाना है या इधर को आना है, ज्यादा टाइम नहीं हमारे पास, यही हुआ था ना। जब वर्ल्ड ट्रेड सेंटर का हादसा हुआ था तो हमारे सदर थे सदर मुशर्रफ साहब, अमेरिका ने कहा था हमने अफगानिस्तान पे हमला करना है, हमारा साथ दोगे या अफगानिस्तान का साथ दोगे, तो पावरफुल कंट्री है ना, इसराइल क्या था, खुद भी नहीं आया। कौन था उस वक्त सदर, क्लिंटन, बुश था, खुद भी नहीं आना। इतना बड़ा वाकया हो रहा है भाई, आप एक कंट्री पे हमला कर रहे हो तो चल के आओ बैठो। भाई मैं होता मैं कहता सर आप आए बैठे चाय वाय पिए, अगर आराम से बैठे, क्या फोन पे थोड़ी होती है बातें, फोन पे तो रिश्ते नहीं होते आजकल। आप एक मुल्क पे हमला कर रहे हो और आप बोल रहे हो यार हाँ या ना में जवाब दो, क्योंकि पावर है ना, अमेरिका के पास पावर है, फोन कर रहा है जनरल मुशर्रफ साहब, हाँ भाई ऐसा हुआ है वर्ल्ड ट्रेड सेंटर का वो हो गया, हमें बहुत अफसोस हो रहा है, और इत्तलात मिली है कि वहां से कुछ उनके ताने बाने अफगानिस्तान से मिलते हैं, वो इत्तलात सही है गलत है एक अलग कहानी है, लेकिन बहरहाल ये कहा गया कि वो ताने बाने अफगानिस्तान से मिलते हैं, तालिबान की हुकूमत है, तो आप जरा बता दें कि हमारा साथ देना है या उनका। तो मुशर्रफ साहब ने कहा सर आपका, सर किसका, जब पावर होती है ना तो बातचीत का स्टाइल ये होता है। वो अलग बात है कि अमेरिका जब अफगानिस्तान आया 20 साल हो गए घास खाने के सिवा कुछ भी हासिल बोलो भाई नहीं, बड़े बड़े कंट्रीज दब गए अमेरिका के सामने, मगर जिस गरीब तरीन मुल्क के बारे में ख्याल था ये मिनटों का खेल है, 20 साल में भी वो ऐसा हलक का कांटा बनाए कि वो अमेरिका कह रहा है निकाल भी नहीं सकता। और उस वक्त मुझे याद है 20 साल पहले मुल्ला उमर ने कहा था कि अफगानिस्तान जो भी आता है आता अपनी मर्जी से है, जाता हमारी मर्जी। नहीं आ रही बात, इतनी मजेदार बात है ना ये, बहुत वो डब्बे वाली बात से जितना गुस्सा उस पर आया था ना, इतना मजा इस पर आया, बराबर हो गया। आप कहां से आते हैं, कहां से आते हैं? अच्छा माशाल्लाह पाबंदी से आ रहे हैं यहां। अच्छा भाई तो अब सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास पावर है ना, तो मलका सबा को पर्चा दिया कि जाके हुदूद को पर्चा दिया, मलका सबा को जाके दिया भैया। लंबी थोड़ी बात नहीं, एक्चुअली देखें हमारी एक हुकूमत है और हम दीन की तबलीग कर रहे हैं और अल्लाह से होता है, अल्लाह के गैर से नहीं होता, पूरे 6 नंबर उसको तफसील से सुनाए हो, और देखें अगर फिर भी आपको दलाइल से बात समझ में नहीं आ रही तो डॉक्टर जाकिर नाइक का हम नंबर दे रहे हैं आपको, ठीक है ना, वो आपकी किताबों से साबित करेंगे आपका मजहब क्या है गलत। जो भी उस जमाने के डॉक्टर जाकिर नाइक, हर दौर में होते हैं ना भाई, हर दौर में हक का प्रचार करने वाले मुनाजरा करने वाले होते हैं, तो उस दौर के जो भी डॉक्टर जाकिर नाइक होंगे वो हवालों से साबित करेंगे कि आप क्या हो गलत। सलमान अलैहिस्सलाम ने कहा इतना टाइम बोलो भाई नहीं, खत लिखा, कुरान ने खत का तस्करा किया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला। इसमें बता दिया हम किसके मानने वाले हैं, अल्लाह के, बस इस लफ्ज में खुद ही समझ जाओ, मजीद तशरीह की जरूरत नहीं। आगे अल्लाह तआलू अलैया, सरकशी मत करो, व अतूनी मुस्लिमीन, बंदी बन के चली जाओ, तमीज से इंसान बन के आराम से आओ, तस्लीम हो जाओ, हुकूमत छोड़ दो, ये आपका काम नहीं। सूरज की परस्तिश कर रहे हो आप लोग, लोगों को शिर्क पे डाला हुआ है भाई, ये कौन सा तरीका है, इंसान बन के बाकी फिर इंशाल्लाह बैठेंगे तो फिर टॉक हो जाएगी भाई क्या है अब आइंदा क्या होगा, जिजिया लेना है, या हो सकता है उसी को बादशाह बरकरार रखा जाए, भाई नाफिज आपने ये इस्लाम करना है, आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत से इलाके जो है ना गैर मुस्लिमों के हवाले कर दिए कि भाई तुम मुसलमान हो जाते हो तो अपने पास ही रखो, हुकूमत मकसद तो नहीं है ना, मकसद तो निज़ाम है ना, तो वो फिर अगली बात हम मेज पे करेंगे, हमारे तख्त पे बैठ के बात होगी आपसे कि आइंदा लाए, अभी तो तमीज से चली जाओ। वो मलका सबा हैरान, यार इस स्टाइल में तो आज तक हमसे किसी ने बात, ये बात शुरू कहां से हुई थी, मौजू कहां से आया इधर, ये मैं क्या समझाने के लिए ये बात कर रहा था है? हाँ मैं कह रहा था कि हर पैगंबर का काम दावत था, अंदाज हरे का चेंज, लेकिन बेसिक काम सबका क्या था, दावत। तो जिसको अल्लाह दावत के काम पे लगा लेना,
समझो सबसे कीमती तोहफा अल्लाह ने इसको दे दिया। ये असल मौजूद था, अब मैं उसको मुकम्मल कर दूं वो पूरा वाकया। तो मलका सबा बनेगा, यार ये तो अंदाज ही इनका अलग है। इस अंदाज में इतनी पावरफुल गवर्नमेंट से कोई बात करता नहीं है। तो इस मलका सबा थी होशियार, उसने कहा ये कोई छोटा आदमी नहीं है, इस तरह से बात कर रहा है, छोटा आदमी नहीं है। क्योंकि अमेरिका से कोई इस तरह से बात करे, अमेरिका भी खुद बोलेगा भाई ये कोई छोटा बंदा नहीं है। अब वो अफगानी ही बात कर रहे हैं इस स्टाइल में, बाकी किसी में दम नहीं है कि इस स्टाइल में बात करे। तो ये पगड़वान अरे अमरीका की पुलिस में होते हैं। तो मलका सबा ने दरबारी जमा की अपने, जितने मुस्तंडे थे ना बड़े बड़े सबको बुलाया, कहने लगी भाई या यूहल मलाऊ इन्नी उल्किया इलैया किताबुन करीम, मेरे पास एक लेटर आया है लेकिन है बड़े इज्जतदार आदमी का लग रहा है, कोई छोटा मोटा आदमी नहीं है। और उस शुरू हो रहा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से, अल्लाह जो बड़ा मेहरबान और रहायत रहम करने वाला, मजमून बड़ा पाकीज़ा है, खुदा की तरफ दावत दे रहा है। यानी वो गोया बज़बान हाल, ये तो ज़हीन थी ना समझ गई, बज़बान हाल वो ये कह रहा है मुझे हुकूमत की लालच नहीं है, मैं किसकी तरफ दावत दे रहा हूं, अल्लाह की। सही है ना, नजरियाती हुकूमत है हमारी, वो नहीं कि जिसकी लाठी उसकी भैंस। ये सब पैगाम बिस्मिल्लाह में छुपे हुए थे जो मलका सबा समझ गई। तो वो जो मुस्तंडे बैठे हुए थे उन्होंने कहा कि भाई बात ये है कि ये जितना भी ताकतवर हो हम लड़ेंगे। मलका सबा ने कहा देखो इन्नल मुलूका इदा दखलू करियतन अफसदूहा, बादशाह लोग जब किसी बस्ती में आते हैं ना, अगर उनको फतह हो गई तो बस्ती का बेड़ा गरक कर देते हैं और इज्जतदार लोगों को जलील कर देते हैं। जवाब देने में जल्दी मत करो, लड़ाई का ऑप्शन या ऑप्शन बी है, ठीक है ना, ऑप्शन ए। अच्छा कहने लगे लेकिन फैसला जो तू करेगी वही होगा। इससे ये पता चलता है कि वो हुकूमत इतनी पावरफुल इसलिए थी कि वहां लोग मशवरे देते थे, थोपते नहीं थे। मशवरा किसका, हुक्म किसका चलता था, मलका का। तो हुक्म जो है ना वो एक ही का चलेगा, मशवरा देने की है। हम मशवरे देके क्या करते हैं, उसको फिर थोपते हैं जबरदस्ती, थोपने से मसाइल खराब होते हैं, मुल्क कभी भी तरक्की नहीं करता। तो मलका सबा ने कहा हम ये हो सकता है दीन का लेबल लगा रहा हो मगर मकसद पीछे क्या हो, पैसा। जैसे वो बसों में चढ़ते हैं ना, पहले नमाज रोजे की तरकीब देगा, नमाज पढ़िए इससे पहले कि आपकी नमाज पढ़ी जाए, और ये है, और देखो फिर पांच पांच रुपए भी ये चूनन कितने का है, गले को साफ करते हैं हाजमे को। मैंने खुद देखा बहुत दफा होता है, दीन का लेबल लगा हुआ है, मकसद क्या है, दुकान चलाना। तो मलका सबा को ख्याल हुआ भाई अगर ये झूठा आदमी है माज अल्लाह, लेबल अल्लाह रहमान रहीम का लगा हुआ है, मकसद इसका है कि लालच, ये चाह रहे हमारी हुकूमत पर कब्जा करके वसाइल बढ़ जाए, तो इसको इतने कीमती हदीये दो, मकसद पैसा है, तो हदिया देख के ही अपनी दावत से पीछे हट जाएगा। भाई आज आपने तो इतने माशाल्लाह हमारा ख्याल किया, बस हर महीने ऐसे दो चार और भेज दिया करें। जैसे वो जज को कहा था ना वकील ने कि मेरा मुवक्किल जो है ना उसके दलील कानून की किताब के सफर नंबर 350 पे है। जब जज ने 350 नंबर खोला तो उसमें 5000 का नोट था, तो जज ने कहा ऐसे तीन सबूत और चाहिए। तो मलका ने कहा कि मैं हदीये भेजूंगी अगर ये सब लालची है, विजनरी नहीं है, नजरियाती नहीं है, सिर्फ दीन और अल्लाह रहमान रहीम का लेबल लगाया हुआ है, तो फिर ये क्या करेगा, कहेगा ऐसे तीन सबूत और चाहिए, ऐसे तीन हदी और चाहिए। तो मलका सबा ने खानदानी किस्म के हदीये भेजे, उस जमाने के जो हीरे जवाहरात जो कोई देख के आंखें किसी की खुली रह जाए, मलका सबा ने भेजे, बोले पहले चेक करो। सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास जैसे ही हदीये लेके आया ना, सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा अतुमी दूननी बिमालिन, पैसों की लालच दे रहे हो हैं। और जाके उस कासिद को बोला कि मलका को जाके बोल खुदा ने जो मुझे वसाइल दिए हैं तूने ख्वाब में भी वो नहीं देखे होंगे, इर्जे इलाइम, चलो पतली गली से निकल। पहला लेटर गया था इंसान बन के चली आओ, दूसरा लेटर जा रहा है फलना थी अन्नहुम बिजुनूदिल्लाह क़िबला लहुम बिहा, कि अब अगर नहीं आई तो अब लेटर नहीं आएगा, ऐसा लश्कर आएगा कि वो पीछे मुड़ना नहीं जानता, लश्कर आएगा। मलका सबा ने कहा भाई ये कोई और कहानी है। तो आ गई इंसान बन के, ठीक है। तो अब इससे हमें ये भी सबक मिलता है कि दावत का कोई एक तरीका इस्लाम में मुतय्यन नहीं है। ग्राउंड रियलिटी, अपने वसाइल, सामने वाले की हालत, हर लिहाज से हर आदमी के लिए दावत देने का तरीका मुख्तलिफ।
मौलाना तारिक मिल साहब दामद बरकातुम जब गए ना वो टीवी फिल्म एक्टर को दावत देने के लिए, गए दावत देने से 2 घंटा मीटिंग में कोई दीन की बात ही नहीं की। लोग कह सकते हैं कि यार ये क्या, गए दावत देने के लिए और बात दीन की थी नहीं, तरीका है, समझ रहे हैं? आपको पता है अगले का जर्फ अभी इतना नहीं है कि वो दीन की बात सुन लेगा, तो उसमें बस बैठ के गपशप लगा के आ जाओ, थोड़ी मोहब्बत पैदा कर लो, उनसीयत पैदा कर लो। तो हर शख्स के लिए, हर एक के लिए अलग है ये। तो अब क्या है, लेकिन काम अल्लाह की नजर में सबसे खानदानी क्या है? दावत। तभी कुरान कहता है कि ए नबी, आप इन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दावत देते थे ना, मुखालफत बहुत होती थी, तो पहले कभी धमकियां दी कत्ल की, फिर लालच दी, एक दफा तो लालच देने में यहां तक आए कहने लगे ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप चाहते हो कि अरब की खूबसूरत तरीन औरतों से आपका निकाह करा दें, हम अरब की खूबसूरत तरीन औरतों से आपका निकाह करा देंगे, आपके पांव में सोने और चांदी के अंबार लगा देंगे, आप अपनी दावत से बाज आ जाओ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था, अगर मेरे एक हाथ में चांद और एक हाथ में सूरज रख दें फिर भी नहीं आऊंगा, ठीक है ना, क्योंकि मुझे पैसे कमाने के लिए थोड़ी भेजा गया है, जो मकसद है उससे कंप्रोमाइज नहीं होगा, मकसद पे कंप्रोमाइज नहीं होगा। तो ये है कीमती चीज जो अल्लाह पैगंबरों को देता है, भाई मकसद लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाना, दीन का काम करना है। तो मैं ये जो इतनी तकरीर कर रहा हूं ना, ये समझाने के लिए कि इस कीमती चीज को अल्लाह से मांगा करें कि अल्लाह हमें भी इसमें कुछ हिस्सा अता फरमा, दीन का काम ले ले। आपसे अगर उम्र गुजर गई है, औलाद के लिए दुआ करें, किसी बच्चे को तो आलिम बनाओ यार, सारे ही कमा रहे। मेरे शेख हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमतुल्लाह, पहले मैं ये मौजू मुकम्मल करूं जरा, यहां तक बात पहुंची थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने ये सारे ऑप्शन दिए, तो अल्लाह के को कुरान में अल्लाह ने अपने नबी को कहा कि आप इनसे कह दीजिए कुल हादिही सबीली, ए नबी आप इनसे कह दीजिए ये है मेरा रास्ता, अदऊ, वो क्या है, कुल हादिही सबीली अदऊ इलल्लाह, मैं लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाता हूं, मेरा काम यही है। तो मेरा तो बेसिक काम ही यही है, तो मैं अपना काम ही छोड़ दूंगा तो फिर मेरे आने का मकसद क्या? मेरा काम पैसे कमाना नहीं है, अरब की खूबसूरत तरीन औरतों से शादियां करना, ये सब काम है, जिमनन होंगे, नबी ने निकाह भी किए, उनमें खूबसूरत से भी किए, सरदारों की बेटियों से भी किए, बेवा से भी किए, कवारी से भी किए, ये असल मकसद नहीं था, इसलिए हम भी करते हैं, लेकिन हमारा असल मकसद शादियां नहीं है। समझ में आ रही, नहीं आ रही समझ में? लोग समझ रहे हैं साहब की पैदा ही दुनिया में शादियां करने के लिए हुए, ये असल नहीं है, असल तो दीन का काम है भाई, अल्लाह हमसे वो ले ले और ये जज्बा पैदा कर दे हमारे अंदर, बाकी वो भी होता रहेगा, आपके कहने से मैं रुकूंगा थोड़ी, वो भी होता रहेगा, ये दूसरा वाला काम है। तो अब क्या है, हादिही सबीली अदउ इलल्लाह, क्या जबरदस्त आयत है, नबी आप इनसे कह दीजिए ये है, हादा इशारा करके ये है मेरा रास्ता, वाजे बता रहा हूं ये सामने, अदउ इलल्लाह, मैं लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाता हूं, अला बसीरतिन, मुकम्मल बसीरत के साथ, मुकम्मल कॉन्फिडेंस के साथ, यानी मुझे इसमें तरद्दुद नहीं है। बाद दफा एक आदमी किसी चीज की तरफ बुला रहा होता है, खुद उसे शक होता, पता नहीं मैं सही हूं कि नहीं हूं, तो मैं पूरे कॉन्फिडेंस के साथ, अला बसीरत, मुझे अपने बरहक होने का 100% यकीन है, अना मेरा भी ये काम, व मनी तबानी, और जो मुझे फॉलो करते हैं उनका भी ये काम। तो भाई आप लोग नबी को फॉलो करते हैं, हम सब फॉलो करते हैं कि नहीं करते, इससे पता है हमारा भी बेसिक काम क्या है, दावत है भाई, दीन, खुद भी चलना दूसरों को भी चलाना, तो ये काम तो हम, किसी से आप पूछो तुम्हारा असल काम क्या है, कह रहे असल में तो मैं गोले कंडे की रेडी लगाता हूं, असल मेरा तो ये काम है, बाप दादा से ये चला आ रहा है, और क्या, हाँ कभी कभार सरोजा भी लगा लेता हूं, दावत के काम पर भी चला जाता हूं। आप असल में तो मैं डॉक्टर हूं, लोगों का इलाज ही मेरा असल काम है, और वो इलाज क्यों करते हो भाई, वो भी दीन के लिए नहीं, पैसे कमाने के लिए, असल तो मेरा बिजनेस ये है, बाकी क्या है, बाकी है कि कभी कभार अच्छी बात भी लोगों को बता देता हूं, उससे थोड़ा सा खैर फैल जाती है मुआशरे में। तो हमारा असल काम जो था वो सेकेंडरी हो गया, वो दूसरी सिम है, पहली सिम जो है ना हमारी जिसपे 4G चलता है वो क्या है, वो अपना पेशा है भाई, पेशे को सेकेंडरी कर दो और दावत को क्या कर दो असल, इसके लिए पेशा छोड़ने की जरूरत नहीं है, उसी में ही दावत का काम कर लो,
उसके अलावा भी करो सीखने के लिए। और उसी ने भी, ऐसे लोग हैं मैंने देखा अस्पतालों में, बड़े डॉक्टर हैं, वही माशाल्लाह इतना काम किया, सारे डॉक्टरों को जमात की नमाज का पाबंद बना दिया उन्होंने। इधर ऐवान तिजारत में डॉक्टर साहब, एक साल पहले की बात है, हॉस्पिटल है वहां बाजमात नमाज डॉक्टरों की हो रही है। मैंने कहा इतने नेक डॉक्टर तो पहली दफा देखे, सारे डॉक्टर। उन्होंने कहा ये सीनियर डॉक्टर की मेहनत का असर है, सीनियर की बात सुनी जाती है ना तुरंत। तो हर जगह काम हो सकता है, तो असल काम ये है। अब वो बताए मैं क्या कह रहा था, वो जो मैं, वो तो हो गया यार, आप लोग भी यार बिल्कुल ही। अबे यार वो जो बात चली थी ना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हाँ असल काम है दावत, तो ये दुआ मांगा करो। हाँ मैं कह रहा था अपनी औलादों में से किसी एक को आलिम बनाने के लिए फारिग कर दो। तो मैं अपने शेख का वाकया सुना रहा था, हमारे हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमतुल्लाह के वालिद जो थे ना, गाँव के बड़े वडेरे थे लुधियाना में, पंजाब में है ना लुधियाना, तो हमारे शेख लुधियाना के थे इंडिया के। तो हजरत के वालिद के कई बेटे थे, अब मुझे पूरा याद नहीं है कितने बेटे थे, सबसे आखिर में हजरत थे हमारे। तो अब वो थे इलाके के वडेरे, जमींदार थे, उन्होंने अपने बड़े बेटे को आलिम बनाया, मदरसे में दाखिल कर दिया, आलिम बनेगा, दूसरे को भी क्या कर दिया आलिम, सभी को आलिम ना। तो ये जो आखिरी नंबर के हमारे हजरत थे, इनके बारे में लोगों ने कहा भाई एक को तो दुनियादारी में लगाओ, सभी को आलिम बना रहे हो, एक को तो लगाओ दुनियादारी में। उन्होंने कहा नहीं नहीं नहीं, सबको आलिम बनाऊंगा। अब आखिरी वाले में कुर्बानी ज्यादा थी ना, क्योंकि ये आखिरी ऑप्शन है भाई, इसको भी अपने साथ दुनिया में नहीं लगा रहे, इनको भी आलिम। तो उसी आखिरी से अल्लाह ने सबसे ज्यादा काम लिया, बाकियों को तो कोई जानता भी नहीं है, उन्हीं आखिरी से अल्लाह ने ऐसा काम लिया कि आज जामितुर रशीद उनका बनाया हुआ। और इतने काम, मैं जो यहां टूटी फूटी मेहनत कर रहा हूं ये सारा उन्हीं का फैज है, समझ रहे हैं ना कितना काम लिया अल्लाह ने। तो भाई मैं ये नहीं कह रहा सारे बेटों को आलिम बनाए आप, पहले तो बेटे पैदा तो करें इतने कि किसी को दुकान पर बिठाओ, किसी को आलिम बनाओ। एक आध बच्चा पैदा हो रहा है वो तो किसी काम का नहीं है भाई, एक आध एक बेटा एक बेटी, ये नहीं, ये बयान नहीं सुना करें ऐसे लोग, इनके लिए मेरा बयान हो ही नहीं रहा, क्योंकि वो फिर फायदा ही नहीं है, तो चले जाए यहां से उठ के, सही है ना। तो इतने बेटे हो कि कम से कम एक को आलिम बनाएं, एक को फौज में भेजें, फौज में भी अच्छे लोगों की जरूरत है ना, आर्मी में कमीशन ऑफिसर भेजें कि जो मुल्क की अच्छी खिदमत कर सके। भाई ये भी तो हमारे इदारे हैं ना, ये क्या कादियानियों के लिए छोड़ोगे फौज को क्या? लोग कहते हैं फौज में ये आर सी आर सी आ रहे हैं और राफजी आ रहे हैं और कादियानी आ रहे हैं और ये आ रहे हैं, जब नहीं जाओगे तो फिर ऐसे लोग आएंगे। तो एक को भेजें किसमें? फौज में भेजें। एक को जज बनाएं। देखो तीन चीजें हैं जो गवर्नमेंट जिससे चलती, हुकूमत की लगाम तीन किस्म के, अदलिया, फौज और सियासतदान। तो सियासत में तो भेजने में तो वो तो एक आदि वजीर आजम जाके बनेगा, तो ब्यूरोक्रेसी, सियासतदान कंट्रोल में होते हैं ब्यूरोक्रेट्स के, उनके कंट्रोल में, वो इधर घुमा रहे होते हैं सर ये देखें आप ये है ना ठीक है। तो वो तो ब्यूरोक्रेसी में भेजें एक आध को, हर फील्ड में, बल्कि दो दो भेजें, एक स्पेयर में होना कि ये नहीं चला तो ये वाला चल जाएगा। अरे गाड़ी में एक स्पेयर टायर भी होता है ना, तो स्पेयर में बिगड़ने के लिए भी कुछ रखें। एक साहब मुझे कहने लगे इतने सारे बच्चे होंगे तरबियत नहीं होगी बिगड़ जाएंगे। मैंने कहा इतने बच्चे पैदा करो कि पूरी तरबियत के बावजूद भी सारे अपनी मर्जी के बनते नहीं है, तो स्पेयर में कुछ बिगड़ने के लिए भी रखो, कुछ तो सही बनेंगे ना। एक ही पैदा हो गया वो ही नहीं बना तो आपकी तो नस्ल का बेड़ा गर्क हो गया तो इतने पैदा होने चाहिए, कितने बिगड़ेंगे यार, एक आध तो सही निकलेगा ना उसमें। तो दो दो हर फील्ड के लिए रखें, दो जज बनाने के लिए, दो ब्यूरोक्रेसी में, दो बच्चे आर्मी में या नेवी या आर्मी एयरफोर्स यानी फोर्स में, दो बच्चे बिजनेस। पैसा हमेशा ताजर कमाता है, याद रखो, जॉब वाला आदमी पैसा नहीं कमाता, ये दिमाग से निकाल दो। जॉब वाला वो बेचारा सारी जिंदगी वो गुड पॉलिसी करता रहेगा। बिजनेस सब साहब ने तिजारत की है, दो बच्चे अभी से बिजनेस सिखाओ, बोले टमाटर वहां से खरीद के उधर बेच, अभी से सिखाओ उसको, टमाटर से इंशाल्लाह फिर अपने खेत उगेंगे उसके। ये टमाटर में हल्का करके बता रहा हूं कि ताकि ये तो कर ही लेता है ना उसको, बिजनेस दो को क्या सिखाओ और दो को आलिम, तो टोटल मिलाओ कितने हो गए, टोटल मिला के
टोटल कितने हो गए? 10, कम से कम 10 बेटे। ये निसाब शुरू होगा यहां से, उसके अलावा फिर स्पेयर में ग्रेवी चलेगी, ठीक है, वो अल्लाह दे दे, ठीक है। नहीं तो कम से कम कितने बेटे होने चाहिए? 10 बेटे। तो ये तो अभी से सोच लें आप लोग, समझते हो के लिए समझते, अब तो सोचने का टाइम 50 साल में अब क्या सोचोगे बैठ के, लेकिन जो अभी नौजवान है वो अभी से सोच सकते हैं। सवाल पैदा होता है, ख्वातीन परेशान होती है, यार ये कैसी बातें कर रहा है, यार कैसी बातें कर रहा है। तो भाई इसीलिए फिर उसके लिए हम कहते हैं कि वो शादियों की तादाद एक माजरत के साथ थोड़ी सी बढ़ा दें, ठीक है ना, तादाद थोड़ी सी क्या करनी पड़ेगी, एक बीवी से थोड़ी सी 10 बेटे, फिर वो बेटियां भी तो होंगी ना, तो 20 एक बीवी तो मर जाएगी बेचारी, तो फिर वो एक्चुअली उसके लिए फिर आप छाव में आए, फिर अलग से मैं आपको गाइड करूंगा। या 10 बेटे का पैकेज है, ये तरीका क्या है, वो फिर छाव में आए इंशाल्लाह, अकेले में कभी बैठे हम फिर बताएंगे, भाई वो आरिफ साहब से भी मिलवाएंगे रिश्ते रिश्ते उनके पर, लेकिन वो वाला वो नहीं, वो वाला शादी का अगर मूड है ना कि मिठाई का डब्बा मैं तुम खिलाओगे, ये वाला नहीं, पैसे आपके खर्च होंगे, समझते हो, पैसे आपके खर्च होंगे। अब पैसे कमाने कैसे हैं, तो वो बिजनेस है, बहुत सारी चीज़ें, अभी ये मेरा टॉपिक नहीं है। ख्वातीन से बहुत माजरत, आज मैंने ख्वातीन को बहुत सताया जो बयान सुन रही हैं, क्योंकि जब भी दूसरी तीसरी शादी की बात होती है ख्वातीन कहती हैं ये हमारे बेड़ा गर्क करके छोड़ेगा। देखो ख्वातीन से मैं कहता हूँ, ये मैं आपके फ़ायदे की बातें कर रहा हूँ, ये मैं किसके फ़ायदे की बातें, मेरी तो शादियाँ हो गई, सही है ना, अब तो मैं मेरे रिश्ते भी आते हैं, तो मैंने जब करना होगा कर लूँगा, नहीं करना होगा नहीं करूँगा, ये मैं अपने लिए नहीं कर रहा। अक्सर मैंने देखा लोग चार शादियां करके फिर चार शादियों के खिलाफ बयान शुरू कर देते हैं, ठीक है ना, ठीक है, उनकी तो हो गई। तो मैं तो अभी भी आपको कह रहा हूँ, मैं ख्वातीन के फायदे के लिए कह रहा हूँ, ये जो बेचारी बेवा तलाक याफ्ता गरीब कंवारी हैं, ये भी तो हमारी बहनें हैं ना, इनको भी तो निपटाना है कि नहीं निपटाना, ये भी तो औरतें ही हैं, मर तो चौड़े में आता है, सही है ना, मर तो फंसता है इसमें, तो इसलिए हम कह रहे हैं भाई जिम्मेदार मर्द जो इन औरतों को ठिकाना दो, घर ले लेके दो, किराए पहली बीवी के साथ नहीं रखो, उसमें बीवी को तकलीफ है, उसके लिए उसकी जिंदगी अजाब ना बनाओ। दूसरी शादी में दोनों बीवियों को एक साथ रखना नहीं है, वो अलग अलग, तो अपनी खुशी से रह लें तो एक अलग बात है, लेकिन कोई नहीं रहता इतनी खुशी से, तो अलग अलग उनको। तो ये मैं ख्वातीन के फायदे के लिए कह रहा हूँ उनको, उन ताकि उनके घर बसें, अल्लाह ना करे, देखो हमारे दोस्त थे बड़े मालदार थे, उनको मैं कह रहा था सेकेंड मैरिज का, वो नहीं की उन्होंने, उनका एक्सीडेंट हो गया, इंतकाल हो गया, उनकी वाइफ बेवा हो गई, अब उनसे कोई पहली तो विश्ले नहीं कर रहा कि बेवा भी हैं बच्चे भी हैं, दूसरी वैसे ही कोई समझदार आदमी कर नहीं रहा, क्योंकि समझदार आदमी जैसे ही करेगा पहली बीवी रोक देगी, तो जैसे उस खातून के साथ हो गया वो अपने मियाँ को दूसरी नहीं करने दे रही थी, आज उनसे कोई दूसरी करने के लिए तैयार नहीं, कोई समझदार, वैसे तो बहुत मखनचू मिल जाएंगे, औरत को तो चाहिए होता है पहले जैसा तो हो कम अज कम। अब देखो पहला शौहर ब्रिगेडियर था वो मर गया, अब दूसरा शौहर रक्षे वाला थोड़ी चलेगा, वो मैची नहीं होगी उसको, वो कह दिया दूसरा भी क्या होना चाहिए, तो ब्रिगेडियर लेवल का ही होगा ना, अब ब्रिगेडियर लेवल का आदमी दूसरी शादी के लिए तैयार होता ही नहीं, हो कहेगा मैं फौज का इतना बड़ा ऑफिसर, मैं ये नीच घटिया हरकत करूं, है वो उसके जहन में ये किसी ने बिठा दिया ले जाके, ठीक है। तो या कोई डॉक्टर नहीं करेगा, पहला शौहर डॉक्टर था, वो बड़ा अच्छा डॉक्टर समझदार आदमी था, वो मर गया, हाँ पहला शौहर बेचारा कोई रक्षा चलाया करता था, तो दूसरा शौहर फिर उसको जो है ना वो रक्षे वाला कबूल हो जाएगा, फिर अगर वो कबूल नहीं हो रहा फिर औरत के चित्रौल लगाने का दिल चाहता है कि तुरा पहला मियाँ भी तो ऐसे, दूसरी में तुझे चाहिए कि वो जो वो चाहिए क्या नाम है तुझे, कोई बहुत बड़ा कोई ब्रिगेडियर चाहिए तुझे, तो पैरेलल जैसी और लड़की है उसी हिसाब से उसके जोड़ का होना चाहिए, समझ में नहीं आ रही बात, तो ये जब ही मुमकिन है जब अच्छे लोग और रक्षे वाला भी जो है समझदार हो, वो देखो रक्षे वाला भी चार कर सकता है गरीब लड़कियों से करे, समझते हो, मैंने देखे रक्षा चला रहे हैं दो बीवियां रखी हुई उन्होंने, उनके गरीब लड़कियों से की, वो उनके खर्चे अफोर्ड कर सकते हैं, तो भाई रक्षे वाला टैक्सी वाला अपने हिसाब से करेगा, ब्रिगेडियर कर्नल अपने हिसाब से करेगा, डॉक्टर अपने हिसाब से, तो इस हिसाब से तो हर तबका जब इसके लिए एग्री होगा तो फिर हर तबके की खवातीन को रिश्ता मिलेगा। हर तबका एग्री नहीं होगा, या 22-22 साल के वो लौंडे लपाड़े वो जो छिछोरे जिसके पास आगे के सवालात के जवाब हैं ही नहीं, इस तरह के छिछोरे, फिर ये लड़कियों की जिंदगियां और ज्यादा तबाह होंगी। तो मैं खवातीन के फायदे के लिए कह रहा हूं, इसलिए खवातीन मुझे बुरा भला ना कहा करें,
मैं आपके फायदे के लिए कह रहा हूँ, ठीक है ना। और मैं वैसे भी बता दूं, जो खवातीन मेरा बयान सुन रही हैं वो वैसे भी तसल्ली रखें, आपके मियाँ दूसरी करेंगे नहीं, वैसे भी तसल्ली रखें, ये नहीं करेंगे, मुझे पता है, सही है ना। तसल्ली के लिए जुमला कह रहा हूँ मैं कि नहीं करेंगे, तो आप वैसे भी टेंशन न लें, आप करनी हो तो बता देना मुझे लेकिन करेंगे नहीं, इतने अरसे से 20 साल से मैं कह रहा हूँ नहीं कर रहे, तो अब कौन सा बयान सुन के कर लेगा। अल्लाह ताला समझने के अमल की तौफीक अता फरमाए। भाई बहुत ज़्यादा बात लंबी हो गई और बयान तो वो हुआ नहीं, लेकिन जो बातें हो गई वो भी इंशाल्लाह बेहतर हैं। तो सारी बात असल में शुरू यहाँ से हुई थी कि लोग हमें बेवकूफ़ समझते हैं, हाँ कि ये बैठ के इधर उधर बातें फेंक रहे हैं, हमारे पास दलाइल हैं। दूसरी बात, ये जो अनाउंस किया ना हमने नंबर 100 नंबर, तो ये मैं ये बताना चाह रहा था कि भाई समझदार लोग बात सुनते हैं तो उससे इंसान को मोटिवेशन मिलती है, फ़ायदा होता है, और जो नेगेटिव कमेंट्स होते हैं उनको भी हम देखते हैं, उससे इस्लाह का मौका मिलता है। मैंने अपने बारे में सबको खुलेआम इजाज़त दी हुई है, भाई मेरे बयान में कोई गलत बात हो मुझे बता दो, और दो साहबाब बताते हैं, मैं अल्हम्दुलिल्लाह गुस्सा नहीं हूँ, क्योंकि गुस्सा होना ये आप अपने आप को नाकाम कर रहे हो, ठीक है ना। एक आदमी आपका खैरख्वाह बन के बता रहा है और आप बोले नहीं मुझे क्यों बता रहे हो, इसका मतलब आप खुद सही सीधा चलना चाहते ही नहीं हो। तो मुझे बड़ी खुशी होती है कोई बताता है। हाँ, ये उसूल बनाया हुआ है, 3 दफ़ा बताएं, 30वीं दफ़ा के बाद 34वीं दफ़ा ना बताएं। एक गलती बता दी, 1 दफ़ा 2 दफ़ा 3 दफ़ा इसलाह कर लो, ठीक है, नहीं तो बोलो भाई मुफ्ती साहब ऐसे ही हैं, क्योंकि बार बार जब रिपीट करते हैं तो फिर इससे क्या होता है, नुकसान होता है। 3 दफ़ा बता दें बस, क्योंकि हम फिर खुद फैसला करेंगे कि ये गलती भी है या नहीं है। आपके बताने से जरूरी थोड़ी कि आप सही बता रहे हो, फैसला तो मैं खुद करूंगा ना कि ये सही है कि नहीं। अल्लाह समझने की अमल की तौफीक अता फरमाए। ठीक है, किसी ने सवाल पूछा है, मेरी जमात में 3 रकत छूटे सलाम के बाद, पहली रकत के बाद, मुझे ये याद नहीं आ रहा कि मैं अतहियात में बैठा था या नहीं, क्या मुझे दोबारा नमाज पढ़नी होगी? और अक्सर ऐसा होता है कि अतहियात में बैठा था या नहीं था याद नहीं रहता, ये पता नहीं जमात में कैसे करें। मकसद शायद इनका ये है कि अक्सर लोगों को ये याद नहीं रहता कि देखो जब 2 रकत के बाद बैठे थे या नहीं थे ये याद नहीं रहा, तो मतलब बैठे थे आप, ये बिला वजह शक हो जाता है इंसान को, तो इसका मतलब है बैठे थे। जब तक यकीन ना हो तो फर्ज ये करेंगे कि बैठे थे। अलबत्ता ये शक होता है बाज़ दफ़ा कि रकतें 3 हैं या 4 हैं, मैंने 3 रकतें पढ़ी हैं, या ये मैं अभी 3री में हूँ या 4थी में हूँ, ये तो मुझे मेरे साथ भी बहुत होता है, समझ रहे हो। तो हदीस में इसका जवाब है, फलियबनी अल यकीन औ कमा कौल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यकीनी चीज़ पर अमल करना चाहिए। यानी आपको ये शक है कि 4 है या 3 है, तो फ़र्ज़ कर लें 3 30वीं रकत है, क्या फ़र्ज करेंगे? भाई आवाज़ बढ़ाओ यार, क्या फ़र्ज करेंगे? 30वीं रकत है, लेकिन इस 30वीं रकत के बाद बैठेंगे भी, अतहियात भी पढ़ेंगे, क्योंकि हो सकता है ये 4थी हो, समझ रहे हो सकता है ये क्या हो, 4थी हो, लिहाजा अतहियात भी पढ़ेंगे। वो लुड्डन जाफरी को बुलाऊंगा, मैं बता रहा हूँ उठा के, बार बार माइक ऊपर नीचे हो रहा है ना, वो उठा के माइक फेंकेंगे फिर। तो एक दफा पता नहीं क्यों सेट नहीं होता, फिर इसको मगरिब में सही था, भी किसने छेड़ा इसको है यार, इसमें पाबंदी लगाएं, ये एक आदमी का कहना, ये 10 साल हो गए फलाई मस्जिद में माइक का मसला हल नहीं हुआ, कुछ 2-3 साल की बात हो तो कोई बात भी है, 13 साल हो गए बल्कि। तो हर एक को घुसने की इजाजत नहीं होनी चाहिए ना, फजर में माइक बिल्कुल गायब होता है, आवाज ही नहीं होती इसमें, जोहर में अलग सेटिंग होती है, मगरिब हर आदमी घुस रहा है उसमें। आदिल भाई माइक में कौन घुसता है? नहीं, मगरिब से मगरिब ईशा से पहले ये ठीक था, चलो ये एक नया मसला है, फिर बाद में हल करेंगे इसको। तो याद नहीं है 3 रकत हुई है या 4, तो हम फर्ज क्या करेंगे, कितनी हुई है? 3 हुई है, लेकिन 3री के बाद अतहियात भी पढ़ेंगे, क्योंकि हो सकता है ये 4थी हो, वरना तैयार रह जाएगी ना, फिर 4थी के बाद दोबारा तैयार पढ़ेंगे, जो हो सकता है 5वीं रकत हो।
और फिर आखिर में सद्दा सहव करेंगे तो आपके फर्ज अदा हो जाएंगे, ठीक है ना। इस तरह से तो ये तरीका है। मुफ्ती साहब, अगर वुजू करने के बाद नींद आ जाए या फिर दो मिनट के लिए आंख लग जाए तो क्या वुजू टूट जाएगा? देखो, आप अगर सोते हैं इस तरह से कि दोनों सुर्रीन जो हैं, दोनों कूले, दोनों तशरीफें जमीन पर टिकी हुई हैं, और मैं इससे ज्यादा मजीद महजब अल्फाज मेरे पास नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में सो जाने से वुजू नहीं टूटता, ठीक है ना। अगर सोते हुए आप दाएं तरफ को लुढ़के और एक सुर्रीन भी जमीन से उठ गई तो वुजू टूट जाएगा, समझ रहे हो। यह है जब बैठे हुए सो रहे हो, जैसे अभी आप लोग बैठे हुए हैं या बस में सफर कर रहे हैं, बैठे बैठे सो जाते हैं, तो जब तक दोनों सुर्रीन जमीन पर रहेंगी या सीट पर रहेंगी तो सोने से वुजू नहीं टूट, जब टूटता है जब एक सुर्रीन जमीन से उठ जाए, एक साइड जो है ना जमीन से उड़ जाए, जमीन से या सीट से। नमाज में अगर आपको आंख लग गई है तो कयाम की हालत में आंख लगी तो वुजू नहीं टूटता, क्योंकि कयाम की हालत में इतनी गहरी नींद मुमकिन ही नहीं है, ठीक है ना। अलबत्ता कयाम की हालत में आप टेक लगाए हुए थे किसी दीवार से और इतनी गहरी नींद सो गए कि वो टेक हटा दी जाती तो जमीन पर गिर जाते आप, तो फिर वुजू टूट जाएगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है। नमाज में आदमी टेक थोड़ी लगाता है कयाम में। इसी तरह सजदे में या तहियात में भी आंख लग गई तो वुजू नहीं टूटता, क्योंकि दोनों सिरीन जमीन से टिकी भी होती है, एक उठ जाएगी तो वुजू टूट जाएगा अतहियात में। सजदे में अगर आप सोए और सजदा सुन्नत के मुताबिक कर रहे थे ऐसे और उसी हाल में सो गए तो वुजू नहीं टूटता, लेकिन ख्वातीन सिमट के सजदा करती हैं, वो बिल्कुल बिछी हुई होती हैं ना फर्श पे, उनकी सजदे में आंख लगेगी तो वुजू बोलो भाई टूट जाएगा। या मर्द का को सजदे में आंख लगी और वो बिल्कुल जमीन पे गिर गया, बिछ गया बिल्कुल, तो भी वुजू टूट जाएगा, जब तक वो उसी प्रॉपर हैयत पे रहेगा तो सोने से वुजू नहीं टूटेगा। मुफ्ती साहब, अगर ईशा की नमाज में लेट हो जाए तो क्या ईशा की नमाज घर पे हो जाएगी? जी हाँ, हो जाएगी। मुफ्ती साहब, अगर कोई शख्स अपनी एक मिनट देखो, कपड़ों पर नजासत जब लगी हो और नजासत खुश्क हो जाए, जिस्म पे नजासत लगी है नजासत खुश्क हो जाए और आपने कपड़े पहन लिए तो कपड़े नापाक नहीं होते। नजासत गीली हो पहनेंगे तो कपड़े भी नापाक हो जाएंगे, क्योंकि गीली होने की वजह से वो जाहिर है वो कपड़ों पे लग जाते हैं, तो खुश नजासत में कपड़े पहनेंगे तो नहीं होंगे। अगर सूदी बैंक में सेविंग अकाउंट ओपन करवाना हराम है तो इस्लामिक बैंक में कैसे हलाल हो गया? ऐसे हलाल हो गया कि इस्लामिक बैंक में जो आप सेविंग अकाउंट खोलते हैं तो इस्लामिक बैंक आपकी इन्वेस्टमेंट पे आपको पैसे नहीं देता कि 1 लाख पे 2,000 मिलेंगे, 2 लाख पे 4,000 मिलेंगे, ऐसा नहीं है, बल्कि इस्लामिक बैंक आपसे मुजारबत का अकद करता है, पैसा आपका होगा, मेहनत बैंक की होगी, बैंक फिर उस पैसे से कारोबार करता है, कारोबार में कैश पे गाड़ी खरीद के लोगों को महंगी करके किस्तों पे बेचना, ये भी एक बिजनेस है। शुगर मिल वालों को गन्ना चाहिए होता है तो मिजान बैंक कहता है गन्ना हम खरीद के कैश पे आपको किस्तों पे महंगा करके बेच देंगे, ये किसका प्रॉफिट हो गया? बैंक का। इस तरह से बाकायदा बिजनेस करता है वो, समझ रहे हो। फिर क्या करता है, उस बिजनेस में से वो आपके अकाउंट में जो प्रॉफिट आता है वो जमा होता रहता है, लेकिन बैंक आपको हर महीने जो देता है वो इतना देता है जितना दूसरे बैंक दे रहे हैं। दूसरे बैंक लाख पे 2,000 दे रहे हैं तो इस्लामिक बैंक ही आपको क्या देगा, लाख पे 2,000 फिलहाल देगा, साल के आखिर में पूरा हिसाब करेगा कि आपका असल प्रॉफिट था कितना। समझते हो कि नहीं समझते? क्योंकि 30% आप 70% आपका होता है, 30% जो मुझे मालूम आता है बैंक का, तो 70% प्रॉफिट फिर साल के बाद हिसाब करता है, फिर बैंक ये देखता है कि जो 2,000 करके उसने आपको दिए उसमें ये आपका प्रॉफिट निकल गया कि नहीं निकला। निकल गया तो अल्लाह खैर सल्लाह, नहीं निकला तो जितना बाकी है वो आपके अकाउंट में डाल देता है। नहीं आ रही बात, तो वो 70% देता है, वो 1 लाख पे 2,000 नहीं देता,
समझते हो या नहीं समझते हो, इसलिए जायज है ये निजान बैंक में या बैंक इस्लामी में सेविंग अकाउंट खोलना। अगर कोई शख्स किस्तों पर गाड़ी लेता है और बीच किस्त में उसका इंतकाल हो जाता है तो इसका हिसाब किताब होगा? नहीं होगा, क्योंकि इंतकाल तो हो सकता है किसी का भी किसी भी टाइम पे, और किस्तों पे चीजें लेना भी जायज है। अलबत्ता इसका ये एग्रीमेंट क्या हो गया, लेकिन इसने वो तो उठा लिया था ना, चीज तो ले ली थी, तो अब इसकी विरासत में से वो किस्तें पूरी की जाएंगी और जो चीज इसने खरीदी है वो इसके वारिसों में तकसीम होगी। ठीक है ना? अरे किस्तों पे 5 लाख की गाड़ी ली थी तो इसका इन्ना लिल्ला हो गया तो कोई टेंशन की बात नहीं है, इसकी विरासत में से गाड़ी की बकिया किस्तें दे दी जाएंगी और गाड़ी इसके वारिसों में तकसीम कर दी जाएगी। अगर इसने इतनी विरासत छोड़ी नहीं है कि किस्तें पूरी हो, तो गाड़ी मार्केट में बेच के किस्तें पूरी जाएंगी, जो पैसे बच जाएंगे वो वारिस आपस में तकसीम कर लेंगे, घबराने की बिल्कुल भी बात नहीं है। मुफ्ती साहब आपसे बहुत मोहब्बत है मगर एक बात आपकी मुझे पसंद नहीं, जब आप कोई हक की बात करते हो तो और लोगों से क्यों डरते हो कि ये बात मेरी रिकॉर्ड नहीं होनी चाहिए वरना लोग क्लिप बनाएंगे, आपको हक की बात कहनी चाहिए, किसी को बुरा लगे तो लगे, लोगों की परवाह नहीं करनी चाहिए, अगर कोई आपके खिलाफ क्लिप बनाएगा तो क्या होगा? जवाब हम देंगे, मुझे अपनी मुखालफत से बिल्कुल भी डर नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, जो मर्जी करे क्या हो रहा है, बहुत सारे लोग मुखालिफ हैं, बाद दफा बात हटवाई इसलिए नहीं जाती कि लोग मेरी मुखालफत करेंगे, इसलिए हटाई जाती है कि ये बात लोगों की मेंटल अप्रोच से ऊपर की है, इसका फायदे से ज्यादा नुकसान होगा। समझते हो कि नहीं समझते? नेगेटिविटी फैल सकती है, किसी खास फिरके के बारे में बात की, अब जब बात फैलेगी तो वो फिरके के लोग तैश में आएंगे, वो हमारे खिलाफ क्लिप बनाएंगे, सिक्का आ जाएगा, सिक्का से जब भी मुराद हो तो सिक्का राइजुल वक्त मुराद होता है। कल मेरे पास एक निकाहनामा आया, उसमें लिखा हुआ था 50,000 रुपये बमुताबिक सिक्का राइजुल वक्त, तो मैंने कहा सिक्के का तो दौर ही चला गया, सिक्का कहाँ है, अब तो नोट है, वही पुरानी टर्म चली आ रही है सिक्का, और मैंने कहा रुपये का तो मतलब ही राइजुल वक्त है ना रुपये, तो बस अजीब अजीब चीजें चल रही हैं मार्केट में, सिक्का राइजुल वक्त, तो 5 रुपए का सिक्का मुराद है, 1 रुपए का तो बहुत ही छोटा हो गया, तो मक्खी की बीट 2-4 मक्खी बीटें कर दें तो वो 1 रुपए के सिक्के के बराबर हो जाती हैं। एक शख्स किसी गुनाह में मुबतला हो, वो अपने दोस्त को भी इस गुनाह में मुबतला कर दे, फिर वो पहला शख्स इस गुनाह से तौबा कर ले, तो क्या जब तक इसका दोस्त वो गुनाह करता रहेगा तो इसको भी गुनाह मिलेगा? इसने बुरे रस्म की बुनियाद रख दी तो इस उसूल यही है कि इसको भी गुनाह मिलेगा। तो अब इसका हल ये है कि इसने जिसको गुनाह पे लगाया है उससे छुड़वाने की कोशिश करे, अपनी तरफ से कोशिश कर ले, कामयाब हो गया ठीक है, नहीं हुआ फिर अल्लाह की रहमत से उम्मीद है इंशाल्लाह इसको गुनाह नहीं मिलेगा। यार ये थोड़ा हया के खिलाफ मसाइल खुलेआम ना पूछा करो भाई। फर्ज नमाजों के सजदा और अतियात में कुरान और अहादीस से साबित दुआएं पढ़ सकते हैं, नफल और सुन्नतों के अलावा फर्ज भी पढ़ सकते हैं? जी हाँ पढ़ सकते हैं, लेकिन फराइज में सिर्फ सुबहान रब्बियल आला और सुबहान रब्बियल अजीम पर इक्तिफा करना चाहिए, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आम मामूल यही था। अलबत्ता नवाफिल में सुन्नतों में वो तमाम दुआएं जो अहादीस में आती हैं सजदे में और रुकू में वो पढ़नी चाहिए, समझ रहे हो, और जलसे में 2 सजदों के दरमियान भी। मुफ्ती साहब आपके सब्सक्राइबर 1 मिलियन होने वाले हैं, माशाल्लाह अच्छी बात है, अल्लाह कबूल फरमाए, ये सारी मेहनत अहमद तालिब की है जो अमेरिका में होते हैं ना, चैनल के जो एडमिन हैं। आप पहले हया के खिलाफ मसला भी बताया करते थे तो अब क्यों नहीं बताते? नहीं बताता था पहले भी, नहीं अब भी नहीं बताता, पहले ये होता था कि अगर कभी बता दिया तो वो यूट्यूबर्स है ना उस पर हीप सी लड़कियों की तस्वीरें लगा सीबत बना देते थे मेरे लिए, तो अब मैंने ये बयान करना ही, जिसने पूछना है भाई फ़ोन पर अलग से पूछ ले या महल्ले के इमाम से पूछ ले। मैं बेवा खातून हूं, मेरे बच्चे नहीं हैं, मेरी जायदाद किसको मिलेगी मेरे मरने के बाद? आपकी जायदाद आपके वालदैन और आपके भाई बहनों को मिलेगी, वालदैन में से जो जिंदा होगा उनको और भाइयों और बहनों, जितनी बेटे बेटियों में जानी थी उतनी ही भाई बहनों में चली जाएगी। मेरी यूनिफॉर्म की दुकान है, मैं स्कूल वालों को कमीशन दे के अपने यूनिफॉर्म बिकवाता हूँ, लोग मजबूरी में यूनिफॉर्म लेते हैं,
देखें, स्कूल वालों को कमीशन देके यूनिफॉर्म बिकवाना तो जायज़ है कि मेरे देश को तो इतना तुम्हारा इतना हमारा, वो तो कमीशन एजेंट को भी बन सकता है, लेकिन स्कूल वालों के लिए ये काम करना जायज़ नहीं है। इसलिए नहीं है कि वो ऐसा यूनिफॉर्म बनवाते हैं कि जो स्कूल वालों के अलावा किसी और के पास से, अगर ये कंडीशन है, यानी वो यूनिफॉर्म फिर ज़रूरी है मार्केट में कहीं भी मिल रहा हो, स्कूल वाले बता दें भाई हमसे लेना है तो इतने का है, मार्केट में लेना तो आपकी मर्जी। स्कूल वाले करते क्या हैं कि यूनिफॉर्म, बाज स्कूल सब नहीं, ऐसा यूनिफॉर्म बनाएंगे कि जो इनके अलावा कहीं और नहीं मिलेगा, और यहाँ फिर बच्चों को बताते हैं कि अब हमसे यूनिफॉर्म खरीदें। वालदेन ये समझ रहे होते हैं यूनिफॉर्म की ओरिजिनल कीमत है, हालांकि वो ओरिजिनल नहीं होती, बल्कि स्कूल का उसमें बाकायदा बिजनेस होता है। तो ये उन जो बच्चे पढ़ रहे हैं ना, उनके पेरेंट्स के साथ धोखा है कि उन्होंने अपना बच्चा आपके स्कूल में पढ़ने के लिए दाखिल किया था, और इसकी जो फीस दे रहे हैं वो इसीलिए दे रहे हैं कि ये आपका बिजनेस है, इसके अलावा कोई और बिजनेस धोखे से नहीं कर सकते आप। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे डॉक्टर के पास जब पेशेंट आता है तो डॉक्टर उसको पाबंद है शरई तौर पर कि वो दवा का नुस्खा लिख के दे, वो कंपनी लिख के दे जो इसके लिए सबसे सस्ती हो, क्योंकि वो पेशेंट आपको जो पैसे दे रहा है ना, वो चाहता है बस इतना प्रॉफिट कमाना है मुझसे, वो जो भी आपकी फीस है। उसके अलावा अगर आप बिजनेस पेशेंट से कर रहे हो तो बताना पड़ेगा आपको पेशेंट को, नहीं आ रही बात, वो बताना पड़ेगा पेशेंट को। अब डॉक्टर साहब क्या कर रहे हैं कि एक फॉर्मूला ऐसा है, वही फॉर्मूले की दवा चाहिए, लेकिन आप उसी फॉर्मूले की दवा दूसरी कंपनी की लिख के दे रहे हैं जिस कंपनी से आपके अच्छे ताल्लुकात हैं, उस कंपनी को प्रमोट करने के लिए, हालांकि वो कंपनी महंगी है। तो उस कंपनी से आप बिजनेस कर रहे हैं और इसका नुकसान कौन उठा रहा है, आपका जो पेशेंट है, नहीं यारी बात। तो पेशेंट आपके पास आपके बिजनेस को प्रमोट करने के लिए थोड़ी आया है, सिर्फ इस हद तक बिजनेस की आपको इजाजत दे रहे हैं कि भाई आप मुझसे फीस लें जो आपका हक बनता है, इसके अलावा जो साइटों पे खांचे खोले हुए ये जायज नहीं है। तो इसी तरह भाई, आप स्कूल वालों की यूनिफॉर्म की शॉप है तो वो बता दें ये यूनिफॉर्म हमसे भी आप खरीद सकते हैं और ये इतनी इसकी मालियत का हमें पड़ा है, और अगर आप इजाफी पैसे ले रहे हैं तो फिर बच्चे के पास, लड़कों के पास, जो वालदेन के पास ये ऑप्शन होना चाहिए कि वो चाहे तो उस दुकान से ले लें सस्ता और चाहे तो आपसे महंगा खरीद लें, फिर भी वो आपसे महंगा खरीदते हैं तो उनकी मर्जी है, लेकिन वो यूनिफॉर्म आपके अलावा किसी और के पास मिल नहीं रहा है, और फिर आप अपना कमीशन भी रख रहे हैं, तो बच्चों के वालदेन को जब ये पता चलेगा तो वो इससे खुश नहीं होते। तो ये उनकी, उनको धोखा देके आप फायदा उठा रहे हैं इससे। या तो उनको बता दें भाई हमारे दो बिजनेस हैं, तो स्कूल और एक स्कूल के यूनिफॉर्म, ये मुस्तकिल हमारा बिजनेस है, बता दें उनको, आप समझ रहे हैं, बताएंगे तो स्कूल चलेगा नहीं, फिर वो बड़ी गैर शाइस्ता और घटिया हरकतें हो रही हैं पैसा कमाने की। आजकल तमीज से कोई पैसा कमाने के लिए तैयार नहीं है, छोने खांचे घटिया तरीके किताबें अपनी बिकवा रहे हैं, वो किताबों की बच्चों को जरूरत नहीं है पढ़ने की, लेकिन चूंकि हमारा बिजनेस होगा तो ये वाली किताबें हमारे निसाब का, सिलेबस का हिस्सा है, क्योंकि ये हमारे पास होती है तो वालदेन इस बहाने हमसे खरीदेंगे। हालांकि पता है कि बच्चों को ये किताब पढ़ाने की जरूरत नहीं है, लेकिन चूंकि आपके मामू की दुकान है तो वो किताब भी बिकेगी। डॉक्टर जब फ्रॉड कर रहे हैं तो फिर स्कूल टीचर भी, डॉक्टर का तो पेशा बड़ा ही मुकद्दस है ना, टीचर का तो उसके बाद, डॉक्टर तो डायरेक्ट आपकी बॉडी को सही कर रहा है, तो फिर यही है, तो फिर कसाई से कोई शिकायत नहीं होनी चाहिए कि वो छीछड़े क्यों डाल देता है। जब इतना पढ़ा लिखा तबका दो नंबरी से पैसे कमाएगा, यार एक मुझे एक बात बताओ, आप डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर साहब मुझे बीमार, मुझे फीवर है या मुझे ये मसला है, डॉक्टर ने कोई एंटीबायोटिक लिख के दी, डॉक्टर को पता है ये वाला फॉर्मूला एंटीबायोटिक का इस कंपनी का सस्ता है और इस कंपनी का महंगा है, दोनों है सेम फॉर्मूले, दोनों का असर भी एक जैसा है, तो डॉक्टर शरअन इसका पाबंद है कि वो सस्ती वाली लिख के दे, क्योंकि पेशेंट आप पर एतमाद करके आपके पास आए और इसी एतमाद के पैसे दे रहा है आपको। अब आप महंगी दवा लिख के देते हो क्योंकि वो मेडिकल स्टोर आपके मामू का है, तो ये इस पेशेंट के साथ ज्यादती है या नहीं है, ये घटिया तरीका है या नहीं है पैसे कमाने का। तो इस तरह के जितने भी तरीके हैं वो सारे क्या हैं, घटिया। आपने क्या किया, बच्चों का यूनिफॉर्म ऐसा रखा स्कूल वालों ने कि वो यूनिफॉर्म आपके अलावा कहीं नहीं मिलता,
यार ग्रे पैंट रखते व्हाइट शर्ट रखते वो तो सारी दुनिया में मिल रहा है। आपने कहा ऐसी टेक्निकल किस्म की पैंट रखो और टेक्निकल किस्म की शर्ट रखो कि वो हमारे अलावा किसी और के पास मिले ही नहीं, और फिर वालदेन मजबूर हो कि आपसे खरीदें, तो इधर से आपका बिजनेस, तो ये भी क्या है बिजनेस का घटिया तरीका। इसमें तलबा का फायदा नहीं देखा जा रहा बल्कि स्कूल अपना फायदा देख रहा है। तो ये सारे तरीके छोड़ने, इज्जत के साथ दो निवाले वो इंशाल्लाह उसमें अल्लाह ज्यादा बरकत देगा, और घटिया तरीके से इधर से भी उसकी वहां से भी घसीटो वहां से भी घसीटो, इस घटिया तरीके में बरकत नहीं अल्लाह ने रखी। क्या हाफ शीट हाफ शर्ट में नमाज हो जाती है? जी हाँ, अगर सीधे पांव की उंगलियां किबले की तरफ ना हो तो नमाज हो जाती है, मगर खिलाफ सुन्नत है। इसलिए निकाह से पहले कलमा पढ़ाना कैसा है? एहतियातन पढ़ाते हैं कि और अच्छा पक्का सच्ची सच्ची मुट्ठी का मुसलमान बन जाए। ओझड़ी खाना कैसा है? अच्छी तरह साफ कर लें तो खाना जायज भी है, और ओझड़ी खाना सेहत के लिए बहुत मुफीद भी। हकीम सईद साहब जो थे ना, बहुत बड़े हकीम थे, उनके बारे में सुना है कि नाश्ता उनका ओझड़ी के सालन के बगैर नहीं होता था, पेट के लिए। आजकल सारी बीमारियां जिसकी हैं पेट की, तो ओझड़ी का सालन बना के खाया करें मेदे के लिए, हकीम लोग कहते हैं बहुत मुफीद है। लेकिन उसको बहुत अच्छी तरह तेजाब से धोया करें, क्योंकि ओझड़ी बड़ी गंदी होती है उसके अंदर, तो उसकी वो झिल्ली आती है पूरी, अच्छी तरह उतार दें फिर साफ हो जाती है। मुफ्ती साहब, मेरे दोस्त की शादी है, वो सुन्नत के मुताबिक करना चाहता है, लड़की वाले कह रहे हैं कि निकाह के बाद तुमसे तुमने लेडीज के पोर्शन में आना है। वो दूल्हा निकाह के बाद लेडीज के पोर्शन में जाके बैठता है ना, फिर दुल्हन की हम झोलियां उसके साथ तस्वीरें खिंचवाती हैं, लड़कियों में लड़का अब भूल गए यार, बचपन में तो इतना मशहूर था ये जुमला, लड़कियों में लड़का घूं खाता, सुना है आप लोगों ने? वो हमारी रिवायात ही खत्म हो गई सारी। लड़कियों में लड़का क्या करता है? घूं खाता है। उसको बोलो मैं मर्द हूं, तभी तो शादी की है मैंने औरत से, तो अब मैं लेडीज में नहीं बैठूंगा, मैं नहीं आ रहा, ये बोला करो, बोलो दुल्हन को आप पहुंचा दो। आदमी अगर हो ना वाकईतन उसको औरतों में बैठते हुए शर्म आती है, अगर उसको शर्म नहीं आ रही ये आदमी नहीं है, ये पजामा है। बाद मर्द दुकानें खोल के बैठे हुए हैं ब्यूटी पार्लर की, जिसमें लड़कियों को तैयार कर रहे हैं। लोग कहते हैं कैसी बेशरम लड़कियां हैं जो लड़कों से मेकअप करवा रही हैं। मैं कहता हूं यार ये कैसा मर्द है जिसको शर्म नहीं आती ये काम करते हुए, ये दोस्तों में कैसे उठता बैठता है, दोस्त क्या कहते होंगे यार तू सारे दिन दुल्हन, तो ये मर्दों वाला काम करो यार। उर्तुगल देख के भी आदत नहीं छूट रही आप लोगों की, उर्तुगल बहुत से लोग देख रहे हैं ना, तो अब तो कम से कम इन कामों से शर्म आनी चाहिए ना। मर्द मर्द का चलो ब्यूटी पार्लर है यार, उसमें से दुल्हन को तैयार करना मर्दों का काम, ये मर्दों पे सूट नहीं करता, जनानापन पैदा होता है खुदा की कसम इससे, समझे? देखो औरत को तो अल्लाह ने चलो वो औरत बनाया, वो तो ठीक है, तो उसकी फितरत है। मर्द जब औरत बनेगा तो भाई ये काम अच्छा, मर्द कैसा होना चाहिए? आदमी तो आदमी अच्छा लगता है, वो हाई अल्लाह हुई अल्लाह अच्छा नहीं लगता मर्द से ये चीजें। तो मर्द मर्दों वाले काम करे, आपने ब्यूटी पार्लर खोल रही है तो आदमियों का खोल लो, थोड़ा सेटिंग वेटिंग कर दी, बाल बाल बना दिए, ठीक है ना, दूल्हा को थोड़ा सा यही होता है मर्दों में, और क्या होगा, तेजाब से मुंह धो दो उसका ज्यादा ज्यादा, और कितना साफ करोगे उसको। लेकिन औरतों की ब्यूटी पार्लर मर्दों पे सूट, बोलो ना भाई, नहीं करते। और ये मर्द फिर मर्द रहते भी नहीं है, अजीब से हो जाते हैं ये। तो मुझे एक साहब कहने लगे यार ये तो बेहयाई फैल रही है, मर्द लड़कियों को दुल्हन बना रहे हैं। मैंने कहा बेहयाई तो बिल्कुल भी नहीं फैल रही। कह रहे हैं क्यों? मैंने कहा ये जो दुल्हन लड़कियों को बना रहे हैं ना, ये थोड़े दिनों में लेडीज पना इनमें इतना आ चुका होता है कि इनसे किसी किस्म का किसी को भी कोई खतरा नहीं होता, ठीक है ना। हालात से ऐसा लग रहा है, मैं इनके जो स्टाइल से लग रहा है कि इनको एक्सेसिस जो इनसे मेकअप करवाती हैं उनको इनसे कोई खतरा, कोई मौलवी घुसेगा तो भाग जाएंगे सारी। कोई दाढ़ी वाला आ रहा हो ना, वो एक अंग्रेज था, उसने मौलवी साहब के बच्चे को गोद में उठाया तो बच्चा चुप हो जाता। अब मौलवी साहब उठाते तो रोने लगता, अंग्रेज कहते यार तुम इसके बाप हो, तुम्हारी गोद में रो रहा है, मेरी गोद में नहीं रो रहा। तो मौलाना साहब ने कहा असल में जब आपकी गोद में जाते हैं तो इसको फील होता है मैं अम्मी की गोद में आ गया हूं, तो मां की ममता महसूस होती है जब मेरी गोद में आता है, बड़ी बड़ी दाढ़ी है, ठीक है ना, तो उससे क्या होता है इसको एहसास होता है बाप, तो जाहिर है बाप का तो रोब होता है ना बच्चों पे। तो भाई अल्लाह का वास्ता, देखो दर्द दिल से कह रहा हूं ये नाजायज है, हराम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया
لعن الله المشبه لعن الله المشبهين من النساء والمشبهات من الرجال او كما قال صلى الله عليه وسلم, کہ اللہ کی لعنت ان مردوں پہ جو عورتوں کی مشابہت اختیار کریں اور لعنت ان عورتوں پہ جو مردوں کی مشابہت. جس کو اللہ نے جیسا بنایا ہے اللہ اس کو ایسا ہی دیکھنا چاہتے ہیں. حکیم الامہ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ ہندوستان کی عورتوں نے زیور پہننا چھوڑ دیے انگریزوں کو دیکھ دیکھ کے. انگریز عورتیں زیور نہیں پہنتی, بہت ایک ہلکا پھلکا لاکٹ ہوگا باقی پینٹ شرٹ. تو جبکہ زیور عورت کی فطرت ہمیشہ سے رہی ہے, وجہ کیا ہے؟ ان میں مردوں کی مشابہت آ رہی ہے نا آہستہ آہستہ. تو عورت سے عورت پنا اچھا لگتا ہے, اور مرد اگر زیور پہننا شروع کر دے تو یہ اچھا بولو نا بھائی نہیں ہے. میں نے اکثر واقعہ سناتا ہوں نا, ہم نے بچپن میں سنا تھا کہ امریکہ میں کوئی گلوکار تھا بہت بڑا مشہور گلوکار, تو لڑکیاں بڑے مرتی تھیں اس سے سنگر سے شادی کرنے کے لیے. کہتے تھے کہ بھائی جو اس سنگر سے شادی کرے گی بڑی خوش قسمت ہوگی. تو کسی خاتون کی شادی ہو گئی امریکن لڑکی کی, وہ چھ مہینے میں اس نے طلاق لے لی. تو اس کو لوگوں نے کہا بھائی لڑکیاں تو اس سے مرتی تھیں, کون اس کی وائف بنے گی, تم نے چھ مہینے میں طلاق لے لی. اس نے کہا مجھے اس میں اور اپنے میں کوئی فرق معلوم نہیں ہوتا, ڈریسنگ ٹیبل پہ جتنا ٹائم سجنے میں مجھے لگتا ہے اتنا ہی ٹائم ان کو لگتا, ہر وقت بیٹھا ہوا یہ کمبخت, کمبخت تو میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں, سنگر ہے نا, ہر وقت بیٹھا ہوا یہ شیشے کے سامنے اپنا نوک پلک درست کرتا رہتا ہے, کیونکہ اس کو ٹی وی میں آنا ہے تو میں اچھا لگوں. تو اچھا لگنے کے چکر میں جتنا, چلو عورتیں تو میک اپ کرتی ہیں, وہ تو ان کو تو پولیس بلوانی پڑتی ہے ڈریسنگ ٹیبل سے ہٹانے کے لیے, ٹھیک ہے نا. تو مرد بھی اگر بیٹھا ہوا گھنٹہ گھنٹہ یہی کام کرتا رہے, ارے بھائی آدمی دیکھو, میں کئی دفعہ دولہا بنا ہوں الحمدللہ. انسان سب سے زیادہ تیار کب ہوتا ہے؟ جب وہ, ابے بھائی لڑکا سب سے زیادہ تیار اس دن ہوتا ہے نا جس دن وہ دولہا بنتا ہے. کیا خیال ہے بھائی؟ اس سے زیادہ کسی دن تیار نہیں ہوتا نا, عید سے نہ ہونا بھی چاہیے بھائی, شادی ہو رہی ہے آپ کی, مذاق تھوڑی ہے کوئی. تو ہم کتنی دفعہ, کئی دفعہ دولہا بن چکے ہیں. زیادہ زیادہ کیا کیا ہے؟ سفید کپڑے استری کروائے کاٹن کے, اس میں نیل لگوا دیا ذرا شائننگ مارے, یہ پگڑی ذرا دھو کے استری کی پہنی, نہائے دھوئے تسلی سے شادی میں اپنی شادی میں پہنچ گئے. نہیں آ رہی بات یہ ہو گئے, بس کافی ہے اتنا تیار ہونا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ مرد کے لیے اتنا تیار ہونا کیا ہے؟ کافی. اور زیادہ ہے شیروانی پہن لو, اور زیادہ ہے تو وہ ذرا زیادہ اچھی قسم کی پگڑی پہن لو جو کرائے پہ ملتی ہے آج کل, جو اگلے دن دولہا واپس کر رہا ہوتا ہے کرایہ پورا ہو گیا, ریس کوٹ پہن لو. یہ بس بہت ہے, نہیں آ رہی بات. باقی آدمی پہ جو یہ چیزیں زیادہ ہیں نا, یہ جو ڈینٹنگ پینٹنگ کا کام, یہ بھائی اللہ کا واسطہ یہ مردوں پہ سوٹ نہیں کرتا, اس سے تمہاری نیچر خراب ہو جائے گی. نیچر پتہ ہے, اس سے سکون خراب ہوتا ہے آدمی کا. جب مرد عورت بننے کی کوشش کرتا ہے نا, تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ وہ لوگوں کو اچھا لگتا ہے, اچھا اچھا بھی نہیں لگتا, اور اپنے اندر اس کی بے سکونی پیدا ہوتی ہے. یہ لازمی حصہ ہے. جب بھی آپ فطرت سے بغاوت کرو گے, فطرت آپ سے انتقام لے گی, سب سے پہلے آپ کے دل کا سکون چھینے گی وہ. تو اپنے ہونے والی منگیتر کو بتا دو بھائی میں ایسا ہی آؤں گا تیار ہو کے, بس اتنا ہی اچھا ہوں میں, قبول ہے تو ٹھیک ہے, نہیں تو دفاع ہو یہاں سے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ میں ایسا ہی ہوں, بس یوں بتا دوں. تو اچھا بھائی, فیشن ایسے ایسے, ایک شادی میں گیا, ہمارے جاننے والے تھے, تو وہ دولہا جو تھے نا میرے جاننے والے تھے, وہ میں نے کہا یار یہ بندہ بال ہی نہیں بنائے اس نے, بھائی دولہا کم از کم کنگھی تو کر کے آئے نا. ان کے بال نا جو جنگلی چوہا ہوتا ہے نا جس کے کانٹے ایسے ہوتے ہیں, تو اس طرح ان کے بال نہیں ہوں. میں گیا, میں بار بار دیکھ رہا ہوں, میں نے کہا یار اچھا بڑا ڈیسنٹ آدمی ہے, پڑھا لکھا آدمی ہے, کہ بالوں کو کیا ہو گیا, بال کیوں نہیں بنائے؟ اتنی سادگی بھی ٹھیک, لیکن میں نے کہا ویسے بڑے ویسٹ کوٹ اور تھری پیس سوٹ پہنا ہوا تھا, بڑا چمک رہا ہے, بالوں کو کیا ہو گیا؟ تو میں نے پھر ڈٹے ہوئے میں نے کہا یار بال کیوں نہیں بنائے؟ انہوں نے کہا بھائی یہ بنوائے ہیں, یہ کیا کیا ہے, یہ ہزاروں روپے دے کے یہ بال بنوائے ہیں. کمال ہو گیا یار, یہ بنوائے ہیں, بگڑے ہوئے پتہ نہیں کیا ہوں گے. ایسے کر کے نا فیشن, یہ کون سا فیشن ہے یار, ذرا بھی اچھے نہیں لگ رہے آپ اس میں. لیکن بس جو
गोरे ने दिखा दिया जो गोरे ने बता दिया, तो उल्टी सीधी काम है, सीधे सीधे इंसान के बच्चे बनो, साइड की बीच की मांग निकालो, बाल पीछे लेके जाओ, थोड़ा सा यूं यूं कर लो, ठीक है ना, पगड़ी पहननी है पहनो, नहीं पहननी नहीं पहनो, वेस्ट कोट पहनो, नहाओ धो के तमीज से अपनी शादी में पहुंच जाओ, सबको बता दो मैं ऐसा हूं, इससे ज्यादा मैं अच्छा नहीं लग सकता, बता दो मेरे अंदर इससे ज्यादा हुस्न नहीं आ सकता समझ रहे हो। मुफ्ती साहब क्या नमाज में तीसरे रकात में आते ही रफुलदैन करने की आदत डालना सही है सुन्नत पूरी करने के लिए से? हमारी राय में तर्क रफुलदैन सुन्नत है मुफ्ती साहब। अच्छा ये हो चुका है, म्यूजिक की शक्ल में छिपकली मिलती है, सॉरी मेंढक की शक्ल में छिपकली मिलती है, क्या इसको मारने से भी? अच्छा मेंढक की शक्ल की भी मेंढक की शक्ल भी छिपकली से मिलती है, क्या इसको मारने से भी 100 नेकियां मिलेंगी? मेंढक को मारने से 100 नेकियां नहीं मिलेंगी, और ना इसकी शक्ल छिपकली से मिलती है, बिल्कुल तौर तरीके भी अलग हैं, चलने का स्टाइल भी अलग है, हर चीज अलग है, पता नहीं इनको कहां से मेंढक छिपकली से मिलता हुआ लग रहा है। अगर कोई चीज किसी को यानी भाई को बतौर तोहफा दी जाए और इसकी मालियत तकरीबन 8 लाख हो तो क्या वो चीज वापस की जा सकती है 2 साल गुजरने के बाद? हदीस में आता है जो हदिया लेके वापस ले ऐसे है जैसे तय करके चाट ले उसको, समझ लो इतना गंदा अमल है। हदिया दे के वापस मांगना ऐसे है जैसे उल्टी करके उसको खुद चाटने की कोशिश, इसलिए अच्छा अमल नहीं है। भाई को दे दी तो दे दी, ताल्लुकात खराब हैं तो खराब, इससे तो और खराब हो जाएंगे जब वापस मांगेंगे, आपको तो चाहिए 8 लाख और देने ताकि ताल्लुकात सही हो जाए। अल्लाह ताला समझने की अमल करने की तौफीक अता फरमाएं।